Assalamu alaikum everyone. Welcome to another round of our exciting workshop on resume writing. In this session, we have partnered with University of Karachi and brought to you all by Circle Women Pakistan, whose mission is to advance women's economic participation, empowerment through innovative entrepreneurship, advocacy campaigns, and research. We develop and support the entrepreneurial and leadership capacity of women and youth in Pakistan to bring about economic growth and social change. Some of the initiatives by Circle include Tech Karo, She Loves Tech, and Elevate. Circle believes that it is critical for Pakistan's progress to invest in youth, especially women, to build their confidence, capacity, and create platforms for them to bring their ideas forward. These sessions are supported by Friedrich Naumann Foundation for Freedom, which aims to contribute to the enhancement of soft skills in the fields of entrepreneurship, business management, strategic communication, business leadership, and responsible citizenship. Today's session on resume writing will be conducted by Ms. Faiza Tasneem, who is a CIPD UK graduate with 15 plus years experience in HR, training, people analytics, and OD. She is also a policy advisor to Connective Consultant, a youth lead project meant to disseminate information and training for youth. She runs a YouTube channel, Talk Shop by Faiza Tasneem, and blogs about life on Muthamsar blog at wordpress.com. She is keen on collaboration with public and private sector for research projects on women empowerment, developing human-centered work, environment, and youth development. Thank you so much, Faiza, for joining us. Over to you now. Thank you so much for the lovely introduction. Assalamu alaikum, everyone. Very warm welcome to this particular session by Circle and She Loves Tech. Thank you for this particular opportunity. So today's workshop is going to talk about a lot of things which are very important for youngsters who are planning to become part of the workforce. I will switch to Urdu because I remember in the last workshop they said that punctuate your discussion with Urdu. So ye workshop tamam logon ke liye hai. Isme hum see jo cheeze seekhenge bahut important wahi hai ki resume, CV, ye sab kyun zaruri hai, inke upar aapko kyun investment karni chahiye, yani apna time kyun invest karna chahiye, कौन सी चीजें हैं जिनको हमें अवॉइड करना है और कौन सी चीजें हैं जो हमें हमारे सीवी को स्टैंड आउट करवाने में हेल्प करेंगे. So this, I hope, जितने भी बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए बड़ा यूजफुल सेशन हो. सो बिफोर आई गो टू माई पार्ट ऑफ द कॉन्वर्सेशन, आई वुड लाइक टू यू नो शेयर एन एक्टिविटी विद यू. इट इज जस्ट एन एक्टिविटी फॉर आइस ब्रेकिंग पर्पजेज. इसमें राइट एंड रॉन्ग आंसर्स के बारे में आपने परेशान नहीं होना. सो मैं चैट में आपके लिए उस वेबसाइट का नाम लिख रही हूँ सबके लिए. प्लीज आप जो भी ये डिवाइसेज आपके पास है उनके थ्रू लॉग ऑन टू menti.com. आपने लॉग ऑन भी नहीं करना, आपने सिर्फ वहां पे जो है इसको बस इस विजिट करिए, इस वेबसाइट को सिर्फ ओपन करने की कोशिश करें ब्राउजर में. एंड वंस यू ओपन इट तो ये आपसे एक पासवर्ड मांगेगा, तो आप इसको जो है, या मैं देखती हूँ लिंक कॉपी हो जाए. आप इस Let's check this out. Okay. I'm putting details in the chat box. If you can look at the chat box, menti.com, menti.com. And then it will ask probably when, once you are through, it will ask for a password. Jo password hai is activity mein enter hone ka. 228-3043.
83043. ये पासवर्ड है इसका. So I would request all of you to try and give answer to the questions uploaded there. There are no right and wrong answers. Let me share the screen with you. It should be able to give you this picture. These are just, you know, ice breaking activities. So no right and wrong answer. Don't worry about anything else. कि अगर मुझे सही जवाब नहीं आता हुआ तो कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं है. Nobody is giving you marks on knowing the exact answer. So on average, how much time a recruiter spends on a resume? आपका क्या ख्याल है कि जब आपका CV के सामने present किया जाता है तो वो जो भी hiring इंसान है वो कितनी देर लगाता है आपके resume, या उसको कितना ideally time लगाना चाहिए एक resume या CV के साथ familiar होने के लिए? Just a guess, nothing more. Make a guess. 1 hour, good, okay. 3 minutes, okay. Twenty minutes, all right. Okay. Half an hour, yes, okay. Any other responses? Any more ideas on this? How much time, and I think, in your opinion, a recruiter should spend on a CV? अगर कोई भी इंसान आपका CV देख रहा है, तो उसको कितना time ideally spend करना चाहिए? आपका क्या ख्याल है? Okay. 1.5 minutes, okay. Great ideas, great participation, good, nice. I think we have more participants. I hope it's working at everyone's end. You have to go to another, the details are given on the slide as well, menti.com, and use the code 2283043. 5 minutes, good ideas. Okay, great. Now moving to the next slide. Now you know that you are part of this particular conversation, how to develop a resume and why should we develop a resume. What in your opinion is that is not very clear to you? Aap resume writing ke bare mein aise kya baatein janna chahte hain? Just write one or two things that you want to know more. It will be easy for me to see how to flow the conversation. Mere liye aasan ho jayega ye सारी डिस्कशन को रैप अप करना भी, और मैं वो उन पॉइंट्स में जिन जो आप ज्यादा जानना चाहते हैं उन पर फोकस करने में मेरे लिए आसानी हो जाएगी. आप इस सब्जेक्ट के बारे में, रेज्यूमे राइटिंग के बारे में क्या जानना चाहते हैं जो आपको ऑलरेडी नहीं पता? आई एम अस्यूमिंग कि आपने कोई ना कोई फॉर्म का रेज्यूमे ऑलरेडी अपनी जिंदगी में बना लिया होगा, या कभी ना कभी कुछ बनाया होगा. सो अगर नहीं भी बनाया तो कोई मसला नहीं है, वी हैव प्लेंटी ऑफ टाइम टू डेवलप अ वंडरफुल रेज्यूमे. So just write any response, any response that you want. आप इस सब्जेक्ट के बारे में जो रेज्यूमे राइटिंग है उसमें
Faiza, you are on mute. Okay, sorry. I think I'm talking now. Okay, for those who haven't had any experience, for beginners, yes, eye-catching structure. Great. Any more ideas? Please don't be shy. There are no right and wrong answers for this particular activity. We are just like doing this activity to get to know कि जो टॉपिक हम बात करने जा रहे हैं वो कितना इम्पोर्टेंट है आपकी लाइफ में, या उसके बारे में आप क्यों इन्वेस्ट करना चाहते हैं टाइम, आपको कैसे पता होना चाहिए, या आपके लिए जरूरी है ये जानना कि ये किस तरह की एक्टिविटी है और इसको सक्सेसफुली कैसे कंप्लीट करना है. A few more responses and then we move forward with this the rest of the presentation. So please make an attempt. सोचें कि ये subject आपके लिए important क्यों है? इसमें क्या ऐसी बातें हैं जब आप कोई resume बनाने बैठते हैं या CV बनाना चाहेंगे कभी, तो आपको क्या challenges नजर आते हैं जो आपको लगता है कि आप personally face करते हैं या करेंगे? Okay, thank you, no problem. Well, let's move forward. Maybe the ideas I'm going to share with you, they will help you understand that this is an extremely important topic for anybody, be it a beginner or a learned, experienced human. Or iski जो रेज्यूमे राइटिंग है, लेटेस्ट जो करंट इयर्स है या जो करंट टाइम है, इसमें इट हैज गॉन मोर इम्पोर्टेंट देन एनी बिफोर, बिकॉज द वर्ल्ड इज वर्चुअल मोर एंड मोर. इसकी वजह से जो सबसे पहला आपका इंट्रोडक्शन किसी स्ट्रेंजर के साथ है वो रेज्यूमे के थ्रू हो रहा है. यानी आप जब नौकरी अप्लाई करने वाले हैं तो आप सबसे पहला अपना जो इंट्रोडक्शन भेजने वाले हैं किसी को भी अजनबी इंसान को, वो आपका रेज्यूमे है. यानी एक टुकड़ा है कागज का जिसको आप प्रेजेंट करने वाले हैं किसी के सामने, और उस जो भी इंफॉर्मेशन उस कागज के ऊपर है उसके थ्रू वो इंसान आपका एक इमेज बनाने वाला है अपने दिमाग में. और वो इंफॉर्मेशन इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है प्रेजेंट करना, क्योंकि दैट इज योर फर्स्ट इंप्रेशन ऑन एनीबॉडी बिफोर इवन मीटिंग देम. Before even just having an interview slot with them, the document that you are going to present will make an impression upon them and help those people, consultants or recruiters, realize should they even invite you for an interview. So, इसलिए resume का strong होना या effective होना बहुत जरूरी है. और उसमें सबसे important बात जो आपने सबने लिखी है कि एक बहुत बड़ी वरी जो यंग बच्चों में रहती है कि हमारा एक वर्क एक्सपीरियंस शायद इतना नहीं है, तो हम अपने रेज्यूमे के अंदर क्या लिखें कि इन जो रिक्रूटर है वो इम्प्रेस होकर हमें इनवाइट करे एटलीस्ट फॉर एन इंटरव्यू. सो टुडे वी आर गोइंग टू लर्न कि ये सब चीजें हमारे हम कैसे करेंगे. द वेरी इंपॉर्टेंट डिफरेंस इज कि सीवी और रेज्यूमे दो डिफरेंट टर्म्स हैं. ये मैं सिर्फ आपकी इंफॉर्मेशन के लिए आपसे शेयर कर रही हूँ. सीवी आई थिंक द राइटिंग इज प्रिटी क्लियर ऑन द स्लाइड. जो सीवी है वो थोड़ा सा कॉम्प्रिहेंसिव होता है, और जो रेज्यूमे होती है जनरली वन पेजर होता है. तो यंग बच्चों का ज्यादातर रेज्यूमे होता है. जो सीवीज हैं वो जब थोड़ा आपका एक्सपीरियंस हो जाता है, प्रोजेक्ट्स का बहुत ज्यादा पार्ट बन जाते हैं, तब आपका सीवी इतना बड़ा हो जाता है कि वो थोड़ा दो पेजेस तक चला जाता है. बट यंग बच्चों के लिए जनरली इट इज रिकमेंडेड कि आप वन पेजर सीवी ही रखें. वो ज्यादा इफेक्टिव होगा क्योंकि आपने कंडेंस फॉर्म में इंफॉर्मेशन प्रेजेंट करनी है, और उसमें जो मोस्ट रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपके कॉन्टेक्ट आईडीज और वो डिटेल्स है. वो हम देखते हैं आगे जाके कि हमने कैसे प्रेजेंट करनी है और कितना जरूरी है उसको. सो आई होप ये वाला जो डिफरेंस है ये आपको क्लियर है कि सीवी और रेज्यूमे दो डिफरेंट चीजों के नाम है. स्पेशली जब आप किसी यूएसए बेस्ड कंपनी के साथ काम करेंगे, दे इफ दे आस्क यू फॉर अ रेज्यूमे दे मीन समथिंग, एंड इफ दे आस्क यू फॉर अ सीवी दे विल मीन समथिंग एल्स. सो यूएसए बेस्ड कंपनीज इस डिफरेंस को, बाकी ग्लोब में, यूरोप में और हमारे पाकिस्तान में इसको इतना इंटरचेंजेबली यूज किया जाता है, इतना फर्क नहीं समझा जाता.
लेकिन यूएसए बेस्ड कंपनीज जो है मोस्टली वो अगर आपसे रेज्यूमे मांगती हैं तो दे मीन वन पेजर एंड इफ दे आर आस्किंग फॉर अ सीवी देन इट मीन्स दैट यू प्रॉब्ली हैव गेन्ड सम एक्सपीरियंस एंड दे थिंक दैट यू माइट हैव अ सीवी टू शेयर विद देम. ठीक है, सो दिस इज अ स्लाइट डिफरेंस आई थॉट आपको पता होना चाहिए. नाउ आई आस्क यू अ क्वेश्चन कि रिक्रूटर कितना आइडियल टाइम स्पेंड करता है. इट माइट बिकम अ शॉकर, इट इज नॉट मी सेइंग इट इज द रिसर्च सेइंग इट. ये मेरे आइडियाज नहीं है. रिक्रूटर स्पेंड लेस देन 10 सेकंड, एन एवरेज ऑफ यूजुअली 6 सेकंड्स ऑन अ रेज्यूमे. सो इफ वी वर फेस टू फेस वी वुड हैव यू नो एंगेजिंग डिस्कशन ऑन दिस पर्टिकुलर थिंग. अ लॉट ऑफ द व्हेनेवर आई पुट दिस अप आई गेट अ लॉट ऑफ फीडबैक, अ लॉट ऑफ एनर्जेटिक क्वेश्चंस कि ये कैसे मुमकिन है कि लोग सिर्फ इतनी सी टाइम में हमारे स्कैन कर लेते हैं हमारी चीजों को. So please remember that now a lot of people have ATS, Application Tracking System. I think I have that particular thing. ATS. ICQ.com, बहुत सी और वेबसाइट्स हैं. They all have ATSs and recruiters इनको इसलिए साइन अप कर कि इनके पास सॉफ्टवेयर जोन कर देते हैं. ठीक है, जब आपने एक रेलिवेंट सीवी को शॉर्टलिस्ट कर लिया में होता है, तो अगर आपकी सीवी के अंदर राइट स्किल्स नहीं है, राइट अल्फाज को नहीं ऐड किए हुए तो आपका क्या, लेकिन अगर वर्ड्स रेलेवेंट है आई थिंक इंटरनेट कनेक्शन बार बार रीसेट हो रहा है. आई एम सॉरी फॉर दैट. आई डोंट नो व्हाई इज इट हैपनिंग. Probably my internet is slow or giving problems as usual. So you, what you have to do is that you have to learn today ki ATS ko humne kaise check karna hai apne CV mein, how to make sure that we make a CV which will pass through ATS and is not rejected by ATS. theek hai, aur yahan pe thodi si information maine rakhi hai, shayad aapke yahan pe aa rahi ho. Approximately 98% of Fortune 500 companies rely on ATS software to help streamline the recruitment process. ये इसलिए लोगों ने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है कि they want to save their time on shortlisting. Shortlist करना जो है CV को बड़ा difficult सा procedure है. Being an HR person, I can vouch for it. तो ये बड़ा ही lengthy और painstaking काम है, क्योंकि आप किसी भी बंदे के CV को फालतू में reject नहीं करना चाहते और आप ये चाहते हैं कि लोगों को एटलीस्ट इंटरव्यू में बुलाया जाए, उनको बात करने का मौका दिया जाए. लेकिन ATS ने ये सर्विसेज प्रोवाइड करना शुरू कर दी है कि वो आपको मोस्ट रेलिवेंट सीवीज टू द जॉब आपकी टेबल पे प्रोवाइड हो जाते हैं. आप उनके थ्रू इसीलिए बहुत आसान हो गया है रिक्रूटर्स के लिए सीवीज को स्कैन करना. ठीक है, बेस्ट फिट यहाँ पे एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है. आप मुझे नहीं पता आप सब बच्चे कौन सी फील्ड से हैं, लेकिन सारी दुनिया में इस वक्त, चाहे वो SME है, चाहे वो MNCs है या स्टार्टअप्स हैं, दे वांट टू हायर पीपल हु आर बेस्ट फिट फॉर देयर ऑर्गेनाइजेशन. यानी ऐसे लोग जिनकी वैल्यूज, एथिक्स और नॉलेज जो है, यानी स्किल्स जो है, वो उनकी कंपनी को बेनिफिट करेंगी इन द लॉन्ग रन. वो ऐसे ही लोगों को सिर्फ हायर करना चाहते हैं. और आपने बहुत सारा रुझान देखा होगा कि गेमिफिकेशन के थ्रू अब हायरिंग स्टार्ट हो गई फॉर एप्लीकेशन ऑनलाइन. वो बिफोर they give you chance to come to the office for an interview, they make you play different games online. So in games ka maqsad kya hota hai ki aapki analysis ki jaye ki aapke paas kya skills hain. Wo aapko different situations karate hain, different situational games dete hain jisme aap cheezon ko solve karke unko apna present kar rahe ho. To at the back end all of these have AI systems attached, artificial intelligence softwares hote hain. They are making a review of how you are performing. एक तो स्कोर होता है जो आप गेम खेलते हुए अटेम्प्ट करके लेते हैं, लेवल्स अचीव करते हैं. एक वो आपका एक साइक्रोमेट्रिक एनालिसिस पीछे से कर रहे होते हैं
कि आपकी एटीट्यूड पॉसिबल कैसी हो सकती है. नाउ दे आर गेसेस विच आर स्लाइटली एक्यूरेट, बट साइंस कहती है कि इनके रिजल्ट के ऊपर 100% बिलीव नहीं करना चाहिए, क्योंकि नेचुरली वो उस एक सर्टन एनवायरमेंट के अंदर आप उस वक्त ऑपरेट कर रहे होते हैं, और ये जरूरी नहीं है कि आप अंडर द प्रेशर बहुत अच्छा परफॉर्म हर वक्त करिए. अगर आपका स्कोर या आपकी परफॉर्मेंस उस ब्रैकेट के आसपास भी हो, तो यू आर इनवाइटेड फॉर इंटरव्यूज. दैट इज व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू नो व्हाट क्या हमें कैसे कस्टम के अंदर चल सके. डिफरेंट फॉर्मेट्स होती हैं रेज्यूमे, क्रोनोलॉजिकल, फंक्शनल एंड रेज्यूमे क्या है. आपके लिए समझना ये जरूरी है कि आपका जो जो आपका सीवी बनेगा उसमें एम्फेसिस होगा आपकी क्वालिफिकेशंस के ऊपर, उसमें एम्फेसिस होगा आपने जो प्रोजेक्ट्स कंप्लीट किए हैं एज ए स्टूडेंट उसके ऊपर, उसमें एम्फेसिस होगा उन वॉलंटियर वर्क्स के ऊपर जो आपने किया है, डिफरेंट सोसाइटीज के फंक्शंस जो आपने अटेंड किए हैं, डिफरेंट जूम वेबिनार जब से ये पेंडेमिक स्टार्ट हुई है, या आपकी क्लासेस के अंदर आई एम श्योर बाहर के ये प्रोफेसर जो है कोई गेस्ट लेक्चर्स देते होंगे जूम के थ्रू या स्काइप के थ्रू, ये सब वो चीजें. अभी आपने कहा कि मेरा एक्सपीरियंस नहीं है तो मैं अपने सीवी में क्या चीजें लिस्ट करूं जिससे मेरा सीवी इंप्रेसिव लगे, तो ये वो चीजें हैं जो आपके सीवी के फॉर्मेट को इम्प्रूव करने में हेल्प करेंगी. हम हाइब्रिड मॉडल मैं आपको इन तीनों का बता दूंगी, एंड आई विल लीव इट अप टू यू कि आप देखें कि आप किस इंडस्ट्री से, क्योंकि आई एम अस्यूमिंग कि आप डिफरेंट बैकग्राउंड्स या मेजर्स के बच्चे इस वक्त इकट्ठे बैठे होंगे. सो सॉरी, आई लीव इट अप टू यू टू डिसाइड कि आपके लिए कौन सा बेस्ट है. मैं आपको इनके अभी थोड़ी देर बाद फॉर्मेट्स के सैंपल्स दिखा दूंगी ताकि आप खुद से डिसाइड कर सकें कि मेरे लिए क्या इंपॉर्टेंट है या मैं किस स्टाइल के ऊपर अपना सीवी बिल्डअप करूं. फॉर्मेटिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये मैंने monster.com से आपके लिए पिकअप किया है कि आपका जो फॉन्ट्स है, आपने देखा होगा कभी कभार आप ऐसे सीवीज से आपका सामना होता है कि डिफरेंट फॉन्ट्स एक ही पेज के ऊपर आपको नजर आते हैं. इट विल नेवर एवर गो राइट फॉर यू और इम्प्रेसिव, इट विल नॉट साउंड और सीम इम्प्रेसिव और प्रोफेशनल अगर आपका जो ईमेल है वो अच्छा सा नहीं है, मतलब फनी सा ईमेल आपने बनाया हुआ है, अनप्रोफेशनल है. कोशिश करें अपने नेम के साथ अपना ईमेल बनाएं, ठीक है, और ज्यादातर जीमेल और या हॉटमेल इस्तेमाल हो रही है तो उन्हीं प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करें जो फ्रीक्वेंट है. दूसरा, ये कुछ आप देखें फॉन्ट्स के नाम आपको मैंने बता दिए हैं, इन फॉन्ट्स में ट्राई करें कि आप अपना सीवी डेवलप करें. इसका फायदा ये है कि ये वो फॉन्ट्स हैं जो कि प्रोफेशनली इन द वर्ल्ड ऑफ वर्क आर वर्किंग फाइन फॉर एवरीवन. इट डजंट मैटर आप सीएस के मेजर हैं या आप किसी और मेजर हैं, दीज आर द फॉन्ट्स विच आर कंसिडर्ड एक्सेप्टेबल ऑन एवरी एनी वेबसाइट इन द वर्ल्ड. साइज इंपॉर्टेंट है, हेडिंग्स का साइज और जो नीचे आप उसके सब हेडिंग्स लिखते हैं या बुलेट पॉइंट्स में आप अपनी चीजें लिखते हैं उनका साइज बड़ा जरूरी है. इतना छोटा भी नहीं होना चाहिए कि पढ़ा ही ना जा सके, और इतना बड़ा नहीं होना चाहिए कि आप जो है वो बहुत बुरा सा लग रहा हो, उसका इंप्रेशन अच्छा ना पड़ रहा हो. जैसे हमने जिक्र किया लेंथ, मोस्ट प्रॉब्ली आपके जो रेज्यूम है उसकी लेंथ 1 होगी, 1 पेजर, विच इज अ वेरी स्मार्ट चॉइस फॉर यू. अनलेस एंड अंटिल आपने इतने प्रोजेक्ट्स पे काम किया हुआ है यूनिवर्सिटी में, स्टूडेंटहुड में, आप फ्री लांसिंग करते हैं, आप और प्रोजेक्ट्स का पार्ट है, तो फिर आपका डेफिनेटली आप अपना सीवी बना सकते हैं. रेज्यूमे की बजाय आप सीवी बना सकते हैं अपना, तो ये आपकी अपनी उसके ऊपर चॉइस है. द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जिस पे मैं आज थोड़ा सा टाइम स्पेंड करूंगी आपके साथ वो है समरी. बहुत ये शायद आपको पता हो, जैसे लिंक्डइन में भी आपकी जो अबाउट सेक्शन है या समरी सेक्शन है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है आफ्टर योर पिक्चर एंड हेडिंग ऑन द टॉप. जो आप हेडिंग लिखते हैं अपना नाम और नीचे, उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट वर्ड. इसी तरह समरी में जो सॉरी रेज्यूमे में आपका नाम और आपका जो डिटेल्स है कॉन्टेक्ट डिटेल, उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट चीज अक्सर रिक्रूटर समरी देखते हैं. अब समरी पाकिस्तान के अंदर जितनी मैंने देखी है वो थोड़ी सी गलत डिजाइन हुई होती है, जिसकी वजह से बहुत से बच्चे जो है वो अच्छी चांसेस उनके मिस हो जाते हैं. प्लीज रिमेम्बर कि समरी के अंदर आपने कट कॉपी पेस्ट वाली जो वर्ड्स हैं वो नहीं लिखने. ये जो ATS है या जो जितने
ये प्लेजरिज्म को पकड़ने को पढ़ के इंस्पायर हो सकते हैं, लेकिन यू नीड टू फाइंड आउट वर्ड्स हाउ टू एक्सप्रेस योर टैलेंट. फिर आपने 2 से 3 वर्ड्स का अपना समरी लिखा कि आप किस तरह के प्रोजेक्ट्स का पार्ट बनना चाहते हैं, उसके साथ ही आपने अपना स्किल सेक्शन बनाना है समरी में. दैट इज मस्ट फॉर यू. अब आप ये सोचेंगे कि स्किल्स किस तरह की, मुझे तो अभी शायद मैं कुछ काम नहीं करता तो कुछ आता नहीं होगा. ये मैंने थोड़ा सा लिखा है कि आपके जो स्किल सेक्शन है उसमें अगर आप देखें डिफरेंट रिसर्च पेपर लिखते हैं यूनिवर्सिटी में, आप डिफरेंट प्रेजेंटेशंस बना रहे हैं टॉपिक्स के लिए, आप डिफरेंट टीम वर्क करते हैं डिफरेंट चीजों में और अटेम्प्ट करते हैं, आपने अपने ये खुद सोचने प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं. और अगर आपको ये नहीं पता कि वो स्किल्स की कैटेगरी कैसे बनानी, जैसे आप एक्सेल में बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, आप विजुअलाइजर हो सकते हैं, विजुअल स्टोरी टेलर उसको बोलते हैं, ठीक है, कि आप ये पावर पॉइंट्स में बेहतरीन किस्म की ग्राफिक्स के थ्रू काम कर सकते. यू हैव टू नाउ स्टार्ट. अगर आपने पहले कभी नहीं सोचा तो कोई मसला नहीं है. अब चूंकि आप सब रेज्यूमे बनाने जा रहे हैं तो ये आपने अपने आप को सबसे पहले कागज पे या Okay, I just need to ask you, where did you lose me? I'm sorry, the internet is reshuffling again. Did you get that part कि आपने summary के साथ skills बनानी है? Right, I think we have chat. Okay. So remember, जब आप समरी लिखेंगे अपने रेज्यूमे के ऊपर तो आपने उसमें 2-3 सेंटेंस में अपना एम ऑब्जेक्टिव बता के आपने उसी में स्किल्स बनानी है कि मेरे ये स्किल्स हैं. एक्सेल की स्किल है या आपकी विजुअल प्रेजेंटेशन है या आप ग्राफिक डिजाइनर हैं या आप एनालिटिकल स्किल्स रखते हैं. स्टूडेंट्स के लिए सबसे जरूरी है कि वो स्किल्स वाला सेक्शन करने से पहले वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की वेबसाइट पर जाएं, वहां पे गूगल करें. आप अभी भी कर सकते हैं यहाँ बैठ के, मैं मेरे ख्याल में आपके लिए कर दूं ताकि आपको आसान हो जाए. जस्ट गिव मी अ मिनट. जस्ट गिव मी अ मिनट, आई विल फाइंड आउट दैट पर्टिकुलर जो आपका वो है, ये जो मैं स्किल सेट की बात कर रही हूँ और उसके अल्फाज, आई विल ट्राई टू फाइंड आउट. ओके, World Economic Forum ki website should be your best friend now. You might find it surprising coming from me, but I'm telling you the most updated information on how the industry is changing, how the requirement of the employer is changing, how people are looking at things now. COVID ke time mein kis tarah se logon ke perception ko change kiya hai, kaun si industries hain jo bahut tezi se apna jo skill set hai ya apni jo requirement hai usko badal rahi hain, ये सब की सब इंफॉर्मेशन आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे मिलेगी. मैं जिस चीज को आपको दिखाना चाह रही हूँ, आई एम श्योर आपके टीचर्स ने ऑलरेडी आपके साथ ये चीजें शेयर कर ली होंगी. इट इज जस्ट अ रीइंफोर्समेंट कि जब आपने अपना स्किल सेक्शन लिखना है, प्लीज डोंट लाई देयर. ये बात याद रखिए, अगर आपको ये जो मैं चीजें फ्लैश करने वाली हूँ इसमें से आपको कुछ नहीं आता तो आपने बिल्डअप करना है, ठीक है, आपने स्किल्स को बिल्डअप करना है. आपने झूठ नहीं बोलना अपने सीवी में. उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि झूठ बहुत आसानी से पकड़ा जाता है. अगर वो आपको आपकी सीवी से इंप्रेस होके बुला भी लेंगे तो इट विल नेवर वर्क फाइन फॉर यू. सो दिस इज वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2015 में ये शेयर हुआ था आर्टिकल, और इसमें अभी तक बहुत सी यूनिवर्सिटीज ने बड़ा ट्रिमेंडस काम किया अपने करिकुलम को चेंज करने में. So this, I'm sharing, flashing these for you in order for you to understand कि जब हम skills की बात करते हैं summary में, इस resume में, you can have a look. Now I'm sure you know few of these skills already. Do you have cognitive flexibility? सुनने में बहुत मुश्किल term है, लेकिन ये बहुत आसान है समझना कि मैं एक flexible इंसान हूँ. क्या मैं learn to unlearn करता हूँ या करती हूँ? Constant learning मेरे अंदर है. Emotional intelligence क्या ये मेरे अंदर है? अब कुछ स्किल्स इसमें हार्ड स्किल्स में है और कुछ सॉफ्ट साइड में है, ठीक है.
तो आपने जब अपना स्किल सेक्शन फिल करना है तो आपने टेक्निकल और सॉफ्ट दोनों स्किल्स के बारे में कॉम्बिनेशन देना है, ठीक है? जैसे आप एक्सेल में एक्सपर्ट हैं, या आपका SPSS बहुत अच्छा आता है आपको, या आप मार्केटिंग की एड्स बहुत अच्छी बना, जो भी अब आपकी स्किल है वो आपने खुद डिसाइड करनी है. तो एटलीस्ट राइट 2 to 3 स्किल्स विच आर टेक्निकल एंड 2 to 3 स्किल्स विच आर सॉफ्ट, ठीक है? तो वो स्किल सेक्शन बना के मैं अभी आपको एक फ्लैश करूंगी वो सैंपल, तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि आप किस तरह से अपनी रेज्यूमे में समरी में ही ये लिख सकते हैं. तो रिमेंबर दिस, यू कैन टेक अ पिक्चर ऑफ इट, यू कैन रीड दिस पर्टिकुलर आर्टिकल इन योर ओन टाइम. इट इज वंडरफुल, इट विल बी एन आई ओपनर फॉर यू कि दुनिया कितनी तेजी से फर्क हो चुकी है. और ये 2015 में था तो अब हम 2020 में बैठे, तो ऑलरेडी दे आर रिक्वेस्टिंग के जो बच्चे ग्रेजुएट होने वाले हैं 2020 में, दे मस्ट हैव दीज थिंग्स विद देम. सो दिस इज हाउ समरी सेक्शन. और मैं आगे आगे फ्लैश करती हूँ आपके साथ. फिर उसके बाद एक्सपीरियंस की बात आती है कि जी मैं अपना एक्सपीरियंस में क्या लिखूं. तो आप अपने एक्सपीरियंस में सोचें कि आपने कोई वॉलंटियर वर्क की है, आपने कोई शेडोइंग की है किसी कंपनी के साथ, आपने जो आपकी सोसाइटीज हैं जिनमें आप यूनिवर्सिटी की होती हैं कोविड से पहले, क्या आपने उनके साथ कोई काम किए थे कोई इवेंट मैनेजमेंट में, या कोई सोसाइटीज में डिफरेंट वो होते हैं टैग्स मिलते हैं बच्चों को, डायरेक्टर फोटोग्राफी ट्रेजरर, इस तरह से आपने ये देखना है कि आपने यूनिवर्सिटी लाइफ के अंदर क्या क्या काम किए हैं. उनकी पहले लिस्ट बनाएं, सीवी में ना डायरेक्ट लिखें, अपने लिस्ट बनाएं पहले किसी भी पेज पे या ड्राफ्ट पे. उसमें से फिर आपने आइडेंटिफाई करना है कि जब आपने वो प्रोजेक्ट किया था, चाहे आपने रिसर्च राइटिंग की थी किसी मॉड्यूल के लिए, आपने रिसर्च पेपर लिखा था, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन की थी, कुछ भी आपने किया था, उसमें से आपने स्किल क्या पिक की थी. मार्क्स तो ले लिए थे वो तो एक अलग बात है, आपने उसमें से स्किल क्या पिक की थी, आपने वो आइडेंटिफाई करनी है. इस तरह से आप अपनी एक्सपीरियंस की जो ब्रैकेट है उसको अच्छे से बना सकते हैं. और अगर बहुत ज्यादा आपके पास ये नहीं भी है इन्फॉर्मेशन तो कोई बात नहीं है, यू स्टिल हैव टाइम, स्टार्ट वर्किंग. अगर आप अभी कहते हैं कि हमें तो कोई वॉलंटियर वर्क के लिए अभी आजकल ऑर्गेनाइजेशंस नहीं दे रही है क्योंकि पेंडेमिक है, कोई भी फेस टू फेस में नहीं, बहुत सारी वर्चुअल कम्युनिटीज अवेलेबल हैं जो बच्चों को वर्चुअल इंटर्नशिप्स की ऑफर कर रही हैं, और ये ग्लोबल हैं, पाकिस्तान के अंदर भी हैं और ग्लोबल भी हैं, ठीक है? सो और ये जैसे आप जूम सेमिनार्स अटेंड कर रहे हैं कोविड के अंदर, अब आप इनमें से कुछ ना कुछ पिक कर रहे हैं. सो प्लीज लर्न कि ये इनके और इनका क्या रोल है. आप अपनी लर्निंग को आइडेंटिफाई करने बैठे हैं, बुलेट पॉइंट्स में ये देखें कि मैंने पिक क्या किया, मेरी स्किल कौन सी इनहेंस हुई है, मेरी लर्निंग में क्या चीज ऐड हुई है. तो उनको आपने बुलेट पॉइंट्स में स्मार्ट वर्ड्स के अंदर लिखना है, ठीक है? आगे आपने अपनी यूनिवर्सिटी में एजुकेशन लिखनी है. बहुत से बच्चों के सीवी में ये फ्लॉ होता है कि जब वो अपना मेजर वो डिग्री लिखते हैं, अपनी यूनिवर्सिटी लिखते हैं, उसके बाद उसका अपना ईयर लिखना भूल जाते हैं. तो आपने हमेशा अपना GPA जरूर लिखें, अपना मेजर माइनर जरूर लिखें, लेकिन आपने किस ईयर से किस ईयर में वो खत्म की है वो लिखना जरूरी है. सेम गोज फॉर ऑल द सर्टिफिकेशन दैट यू डू, और सेम गोज फॉर ऑल द वर्क. अगर आपने वॉलंटियर वर्क किया कहीं पे, या इंटर्नशिप किया, या MTO प्रोग्राम किया है, प्लीज जितने मंथ्स का किया था वो किस ईयर में किया था, किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ किया था, वो जरूर लिखा करें. और अगर आपका वॉलंटियर वर्क है तो यू हैव दी आपको अलाउ होता है कि आपने उसे 2-3 फंक्शन जो उनके साथ परफॉर्म किए हैं, या MTO में या इंटर्नशिप में, आप उन फंक्शन के बारे में बात करें. सो द चॉइस ऑफ वर्ड्स इज गोइंग टू आइडेंटिफाई और मेक इट ईजी फॉर द रिक्रूटर टू सी इफ यू आर अ गुड मैच फॉर देम. चॉइस ऑफ वर्ड्स अब बहुत जरूरी, कट कॉपी पेस्ट आई विल से नॉट नहीं करना आपने, वो बड़ी जल्दी और वो बहुत ही बहुत सारे जो एक्सप्रेशन है ना, बहुत हार्ड वर्किंग जैसे टीम प्लेयर, ये बहुत क्लीशेड हो चुके हैं, इनका इफेक्ट खत्म हो गया. अगर आपका बाकी जो नैरेटिव है वो इनको सपोर्ट नहीं कर रहा, ये जो वर्ड्स आप अपने लिख रहे हैं, तो वो कोई भी नहीं पढ़ेगा, कोई उसको ऑथेंटिक नहीं मानेगा. जैसे यू हैव टू मेक श्योर कि आप अल्फाज ऐसे इस्तेमाल करें, आप ऐसी गुफ्तगू करें अपने CV के अंदर, वर्ड्स की चॉइस जो है वो बहुत. और अब बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जो पैराफ्रेज करके दे सकते हैं कि अगर आपको आपकी खुद की अंग्रेजी अच्छी नहीं है, वो अगर आप लिखते हैं तो आपके सेंटेंस को पैराफ्रेज कर देते हैं, ठीक है? तो यू हैव टू सी कि जो उनकी जो पैराफ्रेजिंग है क्या वो एक्यूरेट हुई है, जो आप बात करना चाह रहे हैं क्या वो उन्होंने सही पैराफ्रेज करके लिखा है. अगर तो कर दिया तो फिर आप उनको लिख सकते हैं, अदरवाइज try another way of doing the same thing ताकि आपकी बात complete हो. So major GPA ये सब आपने लिखना है, year लिखना मत भूलिएगा.
नो फनी ईमेल एड्रेस, ये आई के नॉट स्ट्रेस इनफ कि बहुत सारे रिक्रूटर्स, अव्वल तो आपका अगर फनी ईमेल है तो वो पहुंचेगा ही नहीं उस दर तक, क्योंकि जिन्होंने एटीएस लगाया हुआ वो चीजों को पिक करके खत्म कर देते हैं, वो सीवीज को ट्रैश कैन में भेज देते हैं. सो मेक श्योर कि आपका जो ईमेल है वो आपका प्रोफेशनल साउंड कर रहा हो, आपके नेम्स के साथ है तो बहुत आसान है उनके लिए आपको पिक करना. तो ये एक ये तो ये बेसिक चीजें थी. फॉर्मेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है एक रेज्यूमे की, और वो क्यों इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपके डिफरेंट हेडर्स हैं, डिफरेंट सेक्शंस हैं एक सीवी के अंदर और उनमें कंसिस्टेंसी नहीं है तो इट विल गिव अ वेरी बैड इंप्रेशन टू द पर्सन. वो कहेगा ये जो रिक्रूटर होगा, एम्प्लॉयर होगा या जो भी कंसल्टेंट्स हैं, वो ये समझेंगे कि दिस चाइल्ड इज नॉट वेरी सीरियस अबाउट गेटिंग अ जॉब और अ वर्क एक्सपीरियंस. तो ये फर्स्ट इंप्रेशन है. रिमेंबर दैट वर्ल्ड इज बिकमिंग मोर एंड मोर वर्चुअल, तो आपका सीवी आपका पहला इंट्रोडक्शन होता है. Before even a stranger meets you on Skype or in person in an office, your CV is talking to him or her about who you are. So it makes you stand out. It tells them a story about yourself. ठीक है? तो वो जो storytelling आपने अपने CV में करनी है, वो impressive होनी चाहिए. ये a few things हैं. I want you to read on your own. And if you have questions, I will be very happy to take them. बार बार आपको फोकस इसके अंदर स्ट्रक्चर पे नजर आएगा. बार बार आपको फोकस फॉन्ट या वो जो आप इस्तेमाल करते हैं नंबर के, ये 12 नंबर या 10 नंबर लगाएं, साइज जो होता है उसके ऊपर फोकस नजर आएगा. सो ये सब बातें जो कि मैं अभी बोल चुकी हूँ, इसे मैं सिर्फ आपको रीडिंग करा रही हूँ. ये जो फोर्थ नंबर पॉइंट है कि अपने सीवी को डॉक्स फाइल में करें. बहुत से पाकिस्तान के अंदर रिक्रूटर्स हैं जो अलाउ करते हैं अपनी जॉब एड में, या अगर आप उनकी वेबसाइट पर जाएं, इफ अ रिक्रूटर अलाउज यू टू शेयर अ पीडीएफ फाइल, वंडरफुल, गो अहेड, टर्न योर रेज्यूमे इनटू अ पीडीएफ फाइल एंड शेयर विद देम, व्हिच मींस दैट दे मस्ट हैव अ मैकेनिज्म विद देम इन ऑर्डर टू रिव्यू योर सीवी. अदरवाइज आप डॉक्स जो फॉर्मेट है इसमें सेव करें. ज्यादातर एटीएस जो है वो डॉक्स फाइल को एक्सेप्ट कर लेते हैं और पीडीएफ को रिजेक्ट कर देते हैं. लेकिन अगर किसी रिक्रूटर ने या किसी वेबसाइट ने, जब आप क्लिक करते हैं अटैच फाइल में, वहां पे अलाउ की हुई है ये वाली एक्सटेंशन, दिस मींस दे हैव, इट इज सेफ टू शेयर इट विद देम एंड देयर इज नो प्रॉब्लम इन कन्वर्टिंग योर वर्ड फाइल इनटू अ पीडीएफ फाइल एंड शेयरिंग विद देम. Okay. I hope everyone has read it. ये बहुत हमने अभी बातें करी हैं. Resume, summary and objective, again, ये बहुत बड़ा difference है जो आपको समझना जरूरी है. लोग objective और summary के बारे में confused रहते हैं. ये सब ये पढ़ लीजिए जो slide है. Self-explanatory है कि आपने खुद decide करना है कि मुझे objective कब लिखना है और summary मेरी कब बनती है. एक बहुत बड़ा ट्रिक मैं आपको बताती हूँ कि एटीएस के थ्रू अपने सीवी को, रेज्यूमे को बगैर झूठ बोले आपने किस तरह रेलिवेंट बनाना है. जब भी आपने, आप बेशक इस वीकेंड पे ये एक्सरसाइज करके देखें, आप किसी भी वेबसाइट पे जाएं, लिंक्डइन पे या किसी भी और अखबार उठा लें, आप देखें कि आपकी जो भी फील्ड है जिसमें आप ग्रेजुएट करने वाले हैं उसकी किस तरह की एड्स आई हुई है, जॉब्स कैसी आई हैं. ATS relevant CV को बनाने के लिए क्या होता है, जो keywords मैंने आपसे कहा कि आपके keywords अगर नहीं है ATS, आपके resume में, तो वो ATS को पास नहीं करेगा. आपने देखना है कि तमाम जितनी भी एड्स आती हैं उनमें जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी अक्सर नीचे लिखी होती है. उस जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी के बुलेट पॉइंट्स को आपने पढ़ना है और आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन सी, उन चार पांच बुलेट पॉइंट्स के अंदर वो कौन सी स्किल्स हैं रिक्वायर करें. फॉर इंस्टेंस, दे मे आस्क यू कि अगर आप अकाउंटिंग के बच्चे हैं, are you comfortable with looking at big data,
एनालिसिस में आप कंफर्टेबल हैं, क्या आप जो कॉम्प्लेक्स फाइल्स होती हैं एक्सेल की उनके साथ कंफर्टेबल हैं, तो एनालिसिस की एक उन्होंने लाइन लिखी होगी किसी किसी फॉर्म में. नाउ यू हैव टू आस्क योरसेल्फ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन कि क्या मैं इस तरह का इंसान हूँ जो कर सकता हूँ ये काम कंफर्टेबली. इफ यू कैन यू शुड राइट इन योर समरी सेक्शन एंड इन द स्किल सेक्शन दैट आई एम वेरी कंफर्टेबल इन एनालाइजिंग बिग डेटा. ठीक है, तो बिग डेटा एनालिसिस एक आपकी स्किल बन सकती है जिसको आप लिख सकते हैं वहां पे अपनी समरी सेक्शन में. दिस इज हाउ यू पिक थिंग्स फ्रॉम द एड्स जिसके लिए भी आप अप्लाई करने वाले होंगे. आपने देखना है कि क्या वो आपने की वर्ड्स जो वहां पे लिखे हुए हैं, की रिक्वायरमेंट जो लिखी हुई है उस जॉब को अच्छे से परफॉर्म करने की, क्या वो आप में है, क्या आप परफॉर्म कर सकते हैं. क्योंकि आपने झूठ नहीं बोलना, आपने वो स्किल इसलिए नहीं लिखनी कि ATS के थ्रू सिर्फ आपका CV वहां पहुंचे और जब वो आपका इंटरव्यू करें, या अगर कभी कभार इंटरव्यू में भी डिटेक्ट नहीं होता, जब वो आपको काम करने की अपॉर्चुनिटी दें अपने साथ हायर करके, तो आपको पता है हर पोजीशन के ऊपर प्रोबेशनरी पीरियड होता है. तो ये ना हो कि दे विल रियलाइज इन द प्रोबेशनरी पीरियड के इस बच्चे ने झूठ बोला अपने CV में और इसको ये चीजें नहीं आती. क्योंकि काम करने से ये जितनी गेम्स हम खिलाते हैं, ये जितना साइकोमेट्रिक टेस्टिंग है, ये सब करते हैं, रिसर्च कहती है कि ये 40% आपको इंसान का बता सकते हैं, 60% ऑन द ग्राउंड जो जॉब करता है बंदा, इन द फील्ड जो जॉब करता है उससे पता चलता है कि उसके एट्रीब्यूट्स क्या है. सो मेक श्योर कि आप अपनी समरी लिखें. अगर आपको नहीं पता कि समरी के आप समरी लिखनी चाहिए ऑब्जेक्टिव, तो कोई बात नहीं है. लुक एट द जॉब दैट यू आर एडवर्टाइजिंग एंड सी व्हाट इज रिक्वायर्ड. डू यू एज अ पर्सन, एज अ ह्यूमन, हैव दोज थिंग्स, या आप जो डिग्री या स्किल ले रहे हैं क्या वो उसको सर्टिफाई करती है कि आप वो चीजें लिख सके. मेक अ समरी अकॉर्डिंग टू दैट. एनी क्वेश्चन सो फार? आई वुड लाइक टू टेक क्वेश्चन इफ देर आर बिफोर आई गो ऑन. इफ देर आर क्वेश्चन प्लीज रेज योर हैंड एंड आई विल रिक्वेस्ट द होस्ट टू अनम्यूट दैट चाइल्ड. Do we have questions? Right. Then I think I'll go forward if we don't have questions. Yeah, you can write your question in the chat box. It will make it easy for us to, at the end, even I can answer a few things if you are not familiar. Okay. Okay. These are examples of summary. आपने एंट्री लेवल की मैंने ज्यादा चुनी है ताकि, क्योंकि हम सब स्टूडेंट्स हैं, हमें सीखना पड़ेगा. लुक एट, जस्ट रीड थ्रू द वर्ड्स. ये समरी का स्टाइल होता है लिखने का. जस्ट रीड थ्रू दीज टू सैंपल्स. ये पहला वाला जो सैंपल है, इन साहब ने कुछ अरसा काम किया हुआ है और ये किसी और जगह स्विच कर रहे हैं 3-4 महीने काम करने के बाद. इसलिए देखें कि उन्होंने अपने काम के अंदर जिन चीजों के बारे में वो काम करते रहे हैंड्स ऑन, सिर्फ उनका जिक्र किया है. और एक बहुत बड़ी जो उन्होंने फिगर लिखी है वो उन्होंने अपने काम से डिराइव किया है कि ये फायदा है उस कंपनी को जो मैंने दिया था अपने काम के थ्रू. नाउ राइटिंग इन न्यूमेरिकल्स, जब आपके इंशाल्लाह 6-7-8 महीने की जॉब हो जाएगी और आपको काम करना आ जाएगा, प्लीज मेंटेन अ रिकॉर्ड फॉर योरसेल्फ. क्योंकि आपने जब भी कि अपना CV अपडेट करना है उसके बाद नौकरी लगने के इंशाल्लाह बाद, तो यू हैव टू मेक श्योर दैट देर आर नंबर्स दैट आर टॉकिंग फॉर यू. ठीक है, अब वो क्यों जरूरी है कि बहुत से लोग इम्प्रेस होते हैं कि आपने एक्चुअली कंपनी के लिए किया क्या है. अब ये डिपेंड करता है आप किस फील्ड से हैं और आपका क्या बैकग्राउंड है. उस बैकग्राउंड में आपने रेलिवेंट सैंपल्स को देखना है गूगल करके कि उस बैकग्राउंड में, जिस बैकग्राउंड से मैं हूँ, वहां पे ये जो बात मैं कर रहा हूँ या काम कर रहा हूँ उसको कैसे पोर्ट्रे किया जाता है, किन अल्फाज में पोर्ट्रे किया जाता है. यू कैन हैव अ लुक एट दोज सैंपल्स एंड अगेन मेक अप अ वर्जन ऑफ योर ओन टू टॉक अबाउट इट. अब जो मार्केटिंग के बच्चे, जिन बच्चों ने मार्केटिंग में जाना है, आप उनको आई एम श्योर मेरे कहे बगैर ही आइडिया होगा कि डिजिटल टूल्स जो है उनकी नॉलेज उनके लिए बहुत जरूरी है एज ए स्टूडेंट. ठीक है, एज ए स्टूडेंट उनके पास इंफॉर्मेशन होना चाहिए और उनका थोड़ा सा हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होना चाहिए.
Now, for a lot of us, the world has been good to us. Allah has been good to us. और बहुत सारे आपके पास प्लेटफॉर्म्स हैं जो फ्रीलांसिंग में आपको बहुत कुछ सिखा रहे हैं. सो अगर आपने अभी तक अपनी ये स्किल्स के बारे में नहीं सोचा कि मैंने क्या स्किल्स अडॉप्ट करनी है और जिस फील्ड में मैं जाके आगे नौकरी करना चाहता हूँ वो कौन सी स्किल्स हैं या उनमें क्या स्किल्स काम आएंगी, प्लीज स्टार्ट हैविंग दिस कॉन्वर्सेशन विद योर सेल्फ कि क्या डू आई हैव दोज स्किल्स विद मी इनफ स्किल्स विद मी टू कन्विंस समबडी. तो आज की एक्सरसाइज के बाद आपने सबसे पहला काम जो करना है वो ये है कि टेल योरसेल्फ, सिट डाउन विद योरसेल्फ, जितना काम आप कर चुके हैं एज ए स्टूडेंटहुड, दो साल, तीन साल, चार साल, पांच साल, जो पढ़ चुके, सॉरी चार साल ही हो गए, जो पढ़ चुके हैं आप लिखिए कि आपने क्या क्या काम किया है, चाहे आपने ऑफ कैंपस किया है या ऑन कैंपस किया है, कितने मॉड्यूल्स पढ़े हैं, उन मॉड्यूल्स में हर मॉड्यूल में आपकी एक लर्निंग क्या थी, एक की स्किल आपने क्या पिक की है. फिर इस तरह से अगर आप बैठ के अपनी समरी बनाएंगे या अपना स्किल सेट बनाएंगे तो इनशाला 5-6 स्किल्स तो आपके पास आपको खुद नजर आ जाएंगी कि मेरे पास हैं. इट विल गिव यू कॉन्फिडेंस, इट विल बूस्ट योर मोरल. फिर सेकंड आपने ये देखना है कि मैं किन इंडस्ट्रीज को टच करना चाहता हूँ नौकरी ढूंढने के लिए, कौन सी 10 से 15 इंडस्ट्रीज हैं जो मेरे दिमाग में आती हैं जिनको मैं रीच आउट करना चाहता हूँ. आप अभी से, मुझे नहीं पता आपके ग्रेजुएट होने में कितना टाइम है, लेकिन जो भी टाइम है, अगर आपने नेक्स्ट जून जुलाई में भी करना है तो आपके पास अभी 7-8 महीने हैं माशाल्लाह से, आप अभी से उन कंपनीज की वेबसाइट्स को विजिट करना शुरू कर दें. वो जिस तरह की जॉब एडवर्टाइजमेंट यंग बच्चों के लिए पोस्ट करते हैं उनको रिव्यू करना शुरू कर दें और फिर उसके बाद आप अपनी एनालिसिस करें कि मैं कहाँ खड़ा हूँ या मैं कहाँ खड़ी हूँ. और 2 से 3 स्किल्स आप अपने आप को 10 में से मार्क्स दें कि मेरे ये स्किल्स हैं, मैं कितना कॉन्फिडेंट हूँ, 5 नंबर पे आता हूँ, 6 नंबर पे आता हूँ, कहाँ खड़ा हूँ मैं. Start having this conversation with yourself. You will realize that it's a very healthy conversation. Be honest about it. Do not get a conceited answers for yourself. अपने आप से झूठ मत बोलिए. अपना इस तरह से analysis बनाना शुरू करें. क्योंकि देखें ये आपने ये marketing के बच्चे का भी जो internship का देखा है कि उसने internship में जब अपनी resume बनाई, देखें उसने उस बच्चे ने focus किया है उन सब elements के ऊपर जो marketing के field में उसको लॉन्ग टर्म जॉब देने के लिए जरूरी है. तो आपने झूठ नहीं बोलना, ठीक है. अगर अभी आपकी इतनी सॉलिड स्किल्स नहीं है कोई मसला नहीं है, यू कैन डेवलप अपॉन इट. देयर आर सो मेनी ऑर्गेनाइजेशंस इन पाकिस्तान टू जो बच्चों की स्किल्स के ऊपर काम करें, जैसे सर्कल काम कर रहे हैं माशाल्लाह, और डिफरेंट और ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो बच्चों की स्किल्स को इम्प्रूव कर रहे हैं. मकसद क्या है कि यू स्टार्ट डिस्कवरिंग योर सेल्फ, ठीक है. तो दिस इज अ टाइम, जैसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की टर्म को मैं बोरो कर रही हूँ यहाँ पे, उन्होंने कहा कि द ग्रेट रीसेट हैज बिगन, ठीक है. और ये ग्रेट रीसेट किसका है, लर्निंग का, अनलर्निंग का और रीलर्निंग का, स्किल अपस्किल एंड रीस्किल, ये ग्रेट रीसेट है. अगर आप में से किसी ने अभी सोच ये कॉन्वर्सेशन अपने आपके साथ स्टार्ट नहीं की, नो प्रॉब्लम प्लीज, बट स्टार्ट इट सम टाइम अराउंड नेक्स्ट 2 months यू विल हैव टू टॉक अबाउट इट. Sometimes, so start making a plan for yourself कि आपने कैसे reach out करना है. Job ढूंढना भी एक art है, उसके ऊपर भी I can do a workshop कि job आपने कैसे ढूंढनी है. लेकिन right now आपके लिए जरूरी है कि आप अपने CV के ऊपर focus करें कि मैंने अपना CV कैसे present करना है. ये samples हैं आपके सामने. अगर आपके पास summary लिखने के लिए अभी कुछ नहीं है तो objective कैसे लिख सकते हैं, ये कुछ samples मैंने आपके लिए रखे हैं, please इनको read करें. बुलेट पॉइंट्स में लिखना जरूरी है. युसरा हैज आस्क्ड दैट, नो इट्स नॉट युसरा, इट्स नॉट इम्पोर्टेंट क्या आपने, बस आपको तरीका आना चाहिए कि आपको रेज्यूमे बनाना कैसे है. क्योंकि आपने जितने भी सेमिनार्स अटेंड किए होंगे उन सब में पार्टिसिपेशन की कभी सर्टिफिकेट मिलती कभी नहीं मिलती, लेकिन आपने अपनी पोस्ट पे, चाहे आप वहां पे है लिंक्डइन पे है या आप इंस्टा पे है, सब आपको पोस्ट बना के जो भी आपने सेमिनार अटेंड किया है उसमें जो लोग हैं उनको टैग करना चाहिए. व्हाट हैपेंस इज कि जो आपकी लिंक्डइन है या इस तरह की जो प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म्स हैं, ट्विटर और लिंक्डइन बहुत प्रोफेशनल काउंट किए जाते हैं,
in many organizations. तो अगर आप ट्विटर और लिंक्डइन को अच्छे से इस्तेमाल करें, यू हैव नो यू वन अगर आप लोगों को पोस्ट जो भी आपने सेमिनार अटेंड किया उनकी पोस्ट बना के एक आधी पिक्चर लगा के लोगों को टैग करके हैशटैग करके पोस्ट बना दें, आपकी जो प्रोफाइल है उसको विजिट मिलते हैं, ट्रैफिक बढ़ती है आपकी प्रोफाइल पे, और बहुत सारे लोग इस तरह की बात भी नोट कर रहे होते हैं कि ये बच्चे किस तरह की चीजों को सीखते हैं, इनका इंटरेस्ट किस चीजों में है. सो जो आपका एटीट्यूड है और एप्टीट्यूड है वो भी रिक्रूटर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. तो अगर आप में से किसी बच्चे का भी लिंक्डइन नहीं है तो प्लीज लिंक्डइन बनाएं, और अगर आप में से किसी बच्चे के पास अभी ट्विटर नहीं है तो आई वुड एडवाइस कि आप ट्विटर का अकाउंट जरूर बनाएं और उसमें डिफरेंट लोगों को फॉलो करें, क्योंकि ट्विटर में जितनी रिसर्च इस वक्त पड़ी है वो मैंने फेसबुक पे भी नहीं देखी, और मैंने इंस्टा पे तो बहुत कम इस तरह की चीजें आती हैं, वो और तरह का प्लेटफॉर्म है. सो प्लीज ज्वाइन दीज और अपने जितने पॉइंट्स हैं उनको बुलेट्स में लिखेंगे ज्यादा अच्छा रहता है, यानी जो आपका एक्सपीरियंस और वॉलंटियर एक्सपीरियंस है या वर्क एक्सपीरियंस है उसको बुलेट पॉइंट्स में लिखें, दैट मेक्स मोर इफेक्ट. जो समरी है उसमें आप 2 से 3 लाइन अपनी समरी की पैराग्राफ फॉर्म में लिख सकते हैं. Now have a look at these objective. इस बच्चे के पास क्योंकि कोई काम ऐसे प्रोफेशनल एक्सपीरियंस नहीं था, तो उन लोगों ये वो बच्चे हैं जिन्होंने इस तरह से अपनी ऑब्जेक्टिव सेटिंग की है. इसमें ज्यादा इफेक्टिव आपको खुद पढ़ने से लग रहा होगा कि 3 और 4 नंबर ज्यादा इफेक्टिव है. इफ आई टेक अ वोटिंग, इफ आई कुड टेक अ वोटिंग इन द क्लास या जो भी आप जहां बैठे, आई थिंक यू आई विल हैव मोर पीपल रेजिंग देयर हैंड्स बाय द साउंड ऑफ द वर्ड्स ऑन 3 and 4. हाउ आर दे मेकिंग साउंड, हाउ आर दे मेकिंग इंप्रेशन. अब आप ये देखें, जब आप अल्फाज पढ़ते जा रहे हैं 3rd और 4 एग्जाम्पल के, तो एक स्लाइड सी इमेज आपके दिमाग में खुद ब खुद बिल्ड हो रही है कि किस तरह का बच्चा होगा. ठीक है, तो दैट्स द पावर ऑफ द वर्ड्स, कि आप किस तरह के वर्ड्स की चॉइस इस्तेमाल करते हैं, ये आपके सीवी में ट्रेमेंडस चेंज ला सकता है, सीवी को ट्रेमेंडसली डिफरेंट कर सकता है आपके लिए. एनी क्वेश्चन सो फार, किसी का कोई क्वेश्चन? These are the few things जो आपको help करेंगी अपने resume की formatting से लेके अल्फाज के इस्तेमाल में. बहुत लंबा चीजें मत लिखें, be concise. Strike a balance between keywords and skills required. ये आपको कहाँ से पता चलता है? ये आपको job advertisement से पता चलेगा. जिस चीज के लिए आप apply कर रहे हैं आपने उस job advert को अच्छे से पढ़ना है और ये देखना है कि इसमें कौन सी skills की requirement है. Do I have those skills? अगर वो हैं, आप में है और आप उनको प्रूव कर सकते हैं लेटर ऑन, तो डू राइट देम इन योर सीवी. और उसका सेक्शन में आपको अभी सैंपल दिखाने लगी हूँ. डोंट लाइ अबाउट योर स्किल और एक्सपीरियंस प्लीज. इफ यू डोंट हैव एनी वर्क एक्सपीरियंस, इफ यू डोंट हैव दैट सॉर्ट ऑफ थिंग, यस इट इज एब्सोल्युटली फाइन. नोबडी इज गोइंग टू हेट यू फॉर दैट, फॉर नॉट हैविंग दैट. बट यू हैव टू, यू नो, जितने भी आपने प्रोजेक्ट्स किए हैं यूनिवर्सिटी में मॉड्यूल्स को पास करने के लिए, आप उनका जिक्र कर सकते हैं. ठीक है, कि ये प्रोजेक्ट मैंने किया है. अब एक चीज मैं एज ए रिक्रूटर बता सकती हूँ एचआर की फील्ड में, कि बहुत से बच्चे ये काम करते हैं कि जब उन कई दफा आपका जो फाइनल असेसमेंट होता है वो ग्रुप प्रेजेंटेशन होती है, तो ग्रुप प्रेजेंटेशन में मेजॉरिटी टाइम ये होता है कि एक या दो बच्चे तो बहुत एफर्ट से काम कर रहे होते हैं, कुछ बच्चे उसी ग्रुप में होते हैं जो फ्री लोडर कहते हैं हम उनको, कि वो ज्यादा काम नहीं करते, कोऑपरेट भी नहीं करते, और वो बस प्रेजेंटेशन के दौरान आ जाते हैं और वो कर लेते हैं अपना पार्ट प्ले. More often than not, I have interviewed such people who had absolute no idea what was the project they have written in their CV, what was that whole project about. So when you ask them question and they are blank, it gives you an impression that probably that particular child was not very involved in the project that he has mentioned as a final year project or final module project or whatever. So don't be that sort of child, because agar aapke paas experience nahi hai, तो आपने जो लिखा हुआ है अपने यूनिवर्सिटी के प्रोजेक्ट्स के बारे में जिक्र किया हुआ है, फाइनल प्रोजेक्ट्स या कुछ भी, लोग उसी के बारे में क्वेश्चन करेंगे. सो जस्ट बी वेरी इन्फॉर्म्ड. नाउ दिस इज अ वर्ल्ड ऑफ इन्फॉर्म्ड ऑडियंस. बच्चे भी बहुत इन्फॉर्म्ड हैं, रिक्रूटर भी बहुत इन्फॉर्म्ड हैं. सो देयर इज सच अ फ्लो ऑफ इन्फॉर्मेशन. बहुत इन्फॉर्मेशन वेब पे अवेलेबल है हर तरह की. सो इट इज अप टू यू टू सी कि आपने किस तरह से अपने बारे में बात करनी है. सो रिमेंबर, इट इज योर फर्स्ट इंप्रेशन, इट इज योर स्टोरी दैट यू आर टेलिंग टू पीपल.
you have to be smarter about it. You have to learn how to own it up. मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, you have to look at the job. Even with lab. हाँ, lab में भी बेटे आपके पास कुछ ना कुछ आपको task दिया गया होगा ना lab करने में. तो सॉरी, हाँ, लैब में भी आपको कोई ना कोई टास्क दिए गए होंगे जिस जो आपने परफॉर्म करने होंगे. तो आपने ये देखना है कि जो लैब वर्क आप कर रही हैं वो एक्चुअली किस चीज को लीड कर रहा है. ठीक है, जो लीडिंग रिजल्ट्स हैं, जो उसका एंड गोल है लैब वर्क करने का, आपने उसके बारे में बात करनी है कि मेरा जो मुझे लैब वर्क में ये करना था, इसके बारे में रिसर्च करना था, इस मॉडल को डेवलप करना था, जो मॉडल बने या जो भी आपको रिसर्च दी गई है उसके ऊपर फर्दर टेस्टिंग करके आपने उसको कुछ इम्प्रूव करना था. तो यू सर, यू विल राइट अबाउट एनीथिंग दैट यू आर डू लर्निंग फ्रॉम दीज लैब. अटेंडेंस का फॉर्म आया हुआ है बेटे, मैंने कहीं लिंक देखा है उसका. आई थिंक सर्कल की टीम आपके साथ दोबारा शेयर कर देगी. देयर इज अ फॉर्म समवेयर, अटेंडेंस का फॉर्म. Now I'm stopping it here. I'm helping you to collect your thoughts while I will share those samples with you. मैं आपके साथ जो हाइब्रिड और वो हमने डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स की बात की थी उनका सैंपल आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जस्ट टू हेल्प यू सी कि ये सैंपल्स जो है, अब ये सैंपल्स हैं, यू डोंट हैव टू फॉलो देम टू द स्पिरिट. ये सिर्फ मैं इसलिए फ्लैश कर रही हूँ ताकि आपके जो मैं वर्ड्स बोले हैं उनकी क्लैरिटी आपके पास हो जाए कि ये दिखने में सैंपल्स कैसे लगते हैं. तो और बहुत से सैंपल्स अवेलेबल हैं. आपने ये चूज करना है कि आपके जो काम है उसके लिए किस तरह का जो सैंपल है वो सूट करने वाला है. सो मैं आपके सामने एक दो फ्लैश करती हूँ, इसको पढ़ें अच्छे से और ये देखें कि इसमें आपके लिए ठहरे. Right. You must also have seen के बहुत से बच्चे हैं जो जो बहुत फन कलरफुल से वो जो है वो बनता है. अब बहुत से प्लेटफॉर्म्स हैं, बहुत से सीवी राइटिंग प्रोफेशनल सीवी राइटिंग सर्विसेज हैं जो बहुत ही कलरफुल सा वो बना के देते हैं आपको. सो मैं आपके लिए साथ एक बच्चे का शेयर कर रही हूँ जो एक ये अगेन सैंपल है. इससे आपको क्लियर हो जाएगा कि ये देखें, ये एक सिंपल सा सैंपल है. हमेशा आपने ईमेल के बाद आपने अपना लिंक्डइन प्रोफाइल जरूर लिखना है. सो लिंक्डइन प्रोफाइल आपका मेंटेन करना बहुत जरूरी है. यहाँ पे आपने समरी वाला सेक्शन उन्होंने लिखा हुआ है, वो आपको खुद ही बता रहे हैं कि अगर आपके पास बहुत ज्यादा नहीं है इन्फॉर्मेशन समरी में राइटिंग के लिए सो प्लीज वहां पे अपना लिखें. अब यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि इसी समरी के दौरान आपने यहाँ पे अपनी स्किल्स ऐड करनी है. फॉर इंस्टेंस, अगर आप यहाँ पे लिखना चाहते हैं कि आप एक से दो फार्मूला एक्सेल के जिनमें आप बहुत ज्यादा बेहतर है वो लिख सकते हैं. अगर आप एड्स बनाना जानते हैं या आप रिसर्चर हैं तो रिसर्चर में आप एसपीएसएस अगर जानते हैं उसमें आपने एसपीएसएस की भी लेवल्स होते हैं. अगर आपका इंटरमीडिएट लेवल है एक्सपर्टीज का, बिगनर लेवल है वो आप लिखिए, बिगनर लेवल एक्सपर्टीज इन एसपीएसएस, या जो भी आप सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं. स्टैटिस्टिक्स में बहुत से सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होते हैं, एसपीएसएस है या इस तरह के. यहाँ पे आपने अपनी स्किल्स लेवल को बिल्ड करना है और आप इसका यहाँ से इस तरह से ये जो आप यहाँ स्किल्स लिखेंगे अपनी, ये एटीएस पकड़ता है. मतलब यहाँ पे जो कीवर्ड्स आपने लिखे होते हैं ये इन चीजों को एटीएस पकड़ता है. बगैर आपने ये देखना होगा कि जो जॉब एडवर्टीजमेंट जिसके लिए आप अप्लाई करें, जो इंटरव्यू जिसके लिए कर रहे हैं, क्या उनमें ये स्किल्स की जरूरत है. अगर नहीं भी है तो आपके अंदर ये स्किल है, आप लिखें यहाँ पे. ठीक है, सो इसलिए ये बहुत जरूरी है आपके लिए कि आप यहाँ पे इस तरह से लिखें.
ये उन्होंने तरीका बताया हुआ है यहाँ पे कि आप किस तरह से अपना एजुकेशन लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको बहुत, आप ऑनर्स के स्टूडेंट हैं और आपको बहुत ज्यादा अवार्ड्स मिलते हैं तो आप उनको भी बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। इसी तरह आपने जो इंडस्ट्री, अगर आपने रेलिवेंट काम किया हुआ है तो आप यहाँ पे लिखिए, और रिक्रूटर्स जो हैं वो ज्यादा हेल्पफुल, वो बहुत खुश होते हैं ऐसे चीजों से जो यानी अगर आपने, जैसे मैंने नंबर्स का आपको एक वो दिखाया था, अगर आपने नंबर्स की फॉर्म में कुछ चीजों को ट्रांसलेट किया है ना तो वो उस चीजों से ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं, क्योंकि किसी भी बंदे के लिए आपका ये जो ये वाला सीन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि उनको आपको हायर करने में क्या फायदा होगा। एक और सैंपल मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, वो शायद आपको और भी क्लियर आइडिया दे देगा। ये देखिए, लेट मी सी, ये देखिए यहाँ पे भी उन्होंने समरी लिखी है। इसी तरह आपने नेम के साथ ये वाला पोर्शन लिखा है उन्होंने, और उसके बाद स्किल्स देखें इस तरह से उन्होंने एनालिस्ट कर दिए हैं। तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं, जो की स्किल्स हैं आपकी आप उनको हाईलाइट करें, अपना स्किल सेक्शन जरूर ऐड करें ऑन द टॉप, समरी के साथ ही सबसे ज्यादा अच्छा है। फिर उसके बाद देखेंगे यहाँ पे उन्होंने तरीका बताया कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, और अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है और आप अपनी यूनिवर्सिटी के ही काम को एनलिस्ट करने जा रहे हैं तो भी आप इस तरह से कुछ बातें लिख सकते हैं, यानी बुलेट पॉइंट्स का इस्तेमाल करके आप लिख सकते हैं। जैसे ये कंपनी है, अब यहाँ पे फोर्थ कंपनी उन्होंने ऊपर इसलिए लिखी है क्योंकि वो प्रेजेंट कंपनी, आपने लेटेस्ट कंपनी से काम स्टार्ट करना होता है। इसी तरह जब आप अपनी डिग्रीज लिखेंगे तो आपने जो लेटेस्ट डिग्री की है आपने उससे अपनी डिग्री पहले, वो सबसे ऊपर टॉप पे जानी चाहिए, फिर दूसरी डिग्री कोई आपने की है वो जानी चाहिए। तो जो लेटेस्ट होती है, जो प्रेजेंट डिग्री होती है वो टॉप पे आती है, ठीक है। तो ये एक ऐसे बंदे का फॉर्मेट है जिससे थोड़ा सा एक्सपीरियंस हासिल कर लिया हुआ है और वो लिखना चाह रहे हैं। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना, मेरा मकसद आपको ये सारा पढ़ाने का ये है कि जो देखें बुलेट पॉइंट्स में वो बातें लिख रहे हैं कि हाईलाइट करें द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट यू नो अबाउट योर वर्क। सो आप प्रोजेक्ट कर रहे हैं यूनिवर्सिटी का, आपने जो यूनिवर्सिटी में काम किए हैं अगर सिर्फ आपने वही एनलिस्ट करने हैं तो आपने बैठ के अपने आप को ये टास्क देना है ये लिखने का कि ये मैंने सम अप कैसे करना है, कि मैं एक सेंटेंस में या दो सेंटेंसेस में बुलेट पॉइंट में उसको अपने सीवी में सम अप कैसे करूंगा, मैं उसमें सीख क्या रहा हूँ या क्या रही हूँ, मैं डे टू डे की बेसिस के ऊपर अपना लर्निंग का जो ग्राफ मेरा इतना इम्प्रूव हुआ यूनिवर्सिटी में आके, किन चीजों ने मुझे हेल्प किया, क्या स्किल्स सीखी। अगर आप यूनिवर्सिटी में जब एंटर हुए थे तब आपकी पीपल स्किल नहीं अच्छी थी और यूनिवर्सिटी के 3-4 साल के बाद आपकी पीपल स्किल बहुत अच्छी हो गई है, तो आप अपनी स्किल के सेट में, जो ऊपर स्किल सेट है यहाँ पे पीपल मैनेजमेंट स्किल का या कोलैबोरेटिंग विद अदर्स, ये लव्स हैं कोलैबोरेटिंग विद अदर्स, यहाँ लिख सकते हैं। इसी तरह अगर आपने बहुत ज्यादा प्रोजेक्ट्स दूसरे बच्चों के कोलैबोरेशन से किए हुए हैं, ओन इट अप के इन कोलैबोरेशन विद माय टीम मेंबर्स इन द क्लास आई हैव वर्कड ऑन दिस एंड आई हैव लर्नड अबाउट दिस। बहुत सारी चीजें जो आप सीख रहे हैं यूनिवर्सिटी के अंदर वो आपने शायद पहले नहीं पढ़ी होती, वो नई होती हैं, काफी सारी चैलेंजिंग होती हैं। अब आपने अपने आप के बारे में जो कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करनी है कि मैं सीवी में इनको पुट अप कैसे करूंगा या करूंगी, मैं किस तरह से इसके बारे में गुफ्तगू करूंगी, मैंने क्या सीखा है, इसमें क्या स्किल्स थी, इसमें लर्निंग क्या थी, तो उस तरह से आप अपना बिल्डअप कर सकते हैं रेज्यूमे आराम से, ठीक है। एक और आपके साथ मैं शेयर करती हूँ एक और सैंपल, उससे और भी क्लियर हो जाएगा आपको के अब ये जो सैंपल है ये इन्होंने, आपने देखा कि बहुत सी पेड सर्विसेज होती हैं अवेलेबल सीवी की, सॉरी हाँ, तो ये वहां से जिस तरह होता है बहुत सी प्लेटफॉर्म्स हैं जो सीवी बना के देते हैं आपको, दे विल चार्ज यू अगेंस्ट दैट। सो ये एक मीडिया, अब देखिए इन्होंने कलरफुल सा बनाया। अब जब ये ATS के थ्रू भेजेंगी, जाहिर है क्योंकि ये स्मार्ट बच्ची, इन्होंने SEO खुद पढ़ा हुआ है, सर्च इंजन ऑपरेशन, शी विल हैव टूल्स अंडर हर बेल्ट टू बीट द ATS। इनको आता होगा कि अगर ATS किसी कंपनी ने लगाया हुआ और उन्होंने अपना सीवी उस ATS वाली कंपनी को भेजा है तो इन्होंने किस तरह का फॉर्मेट बनाना है, ठीक है। तो आई एम श्योर जब ये ATS वाली कंपनी को भेजेंगी तो ये इस तरह से फर्क बनाएंगी। ये भी एक तरीका है, आजकल ये भी फॉर्मेट आपको बहुत से नजर आएंगे,
बहुत सी जगह, लेकिन ये डिपेंड करता है कि अगर आप एड्स और एजेंसीज और इस तरह की फील्ड में जा रहे हैं तब ये वहां पे चलेंगे। बहुत सारी जो कंपनीज हैं वो अभी स्ट्रेट फॉरवर्ड जो मैंने आपको पहले वाले एग्जाम्पल्स दिखाए हैं उन्हीं को पसंद करते हैं, ठीक है। तो ये आपने डिसाइड करना है आप किस फील्ड में जा रहे हैं, आप किसके स्टूडेंट हैं। मुझे आपके बैकग्राउंड नहीं पता, इसलिए आप खुद डिसाइड करेंगे कि आपने क्या करना है। अब आप ये देखें कि इन्होंने किस तरह से स्मार्टली अपना सब कुछ सम अप किया है। ये सीवी का डिजाइन ऐसा था, अब ये रेज्यूमे है उनका, वन पेजर है और एस्थेटिकली इन्होंने डिजाइन किया है अपने जितनी भी इम्पोर्टेंट चीजें। देखिए ट्विटर बहुत जरूरी है आपके लिए बनाना, ट्विटर पे अकाउंट वहां पे बना के राइट लोगों को फॉलो करना, राइट पोस्ट को रीट्वीट करना, हैशटैग का इस्तेमाल करना, ये बहुत जरूरी है। अगर आप एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, जैसे आप ये अभी ये वाला सेमिनार अटेंड कर रहे हैं, आप इसकी पोस्ट बना सकते हैं, एक दो पिक्चर्स लेके आप इसकी पोस्ट, तो इस तरह से जो भी आप कर रहे हैं उनकी पोस्ट बना के लोगों को टैग करें ताकि आपको भी आपके आपको रिव्यूज मिले, लाइक्स मिले और आप उस प्लेटफॉर्म का ऑथेंटिक ऑर्गेनिक पार्ट बने, ठीक है, ऑर्गेनिक पार्ट बने। तो ये वो स्किल्स हैं। देखिए उन्होंने अपने सॉफ्टवेयर जिनको वो इस्तेमाल करना जानती हैं, अपनी फील्ड से रिलेटेड उनका जिक्र किया है, जो एक्सपीरियंसेस उन्होंने लिए हैं उनका जिक्र किया। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है प्लीज देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट, ठीक है। अचीवमेंट्स लिखे हैं अपनी इस तरह से अपनी, अब देखिए उन्होंने अपनी इंडस्ट्री से रिलेटेड अपनी स्किल्स का खुद ही मार्क्स दे दिए अपने आपको कि अगर आप मुझे गेज करना चाहते हैं तो ये स्किल में मैं यहाँ खड़ी हूँ। कोई जरूरी नहीं कि आपने ऐसे लिखना है, इट इज जस्ट अ सैंपल अगेन, ओके। सो दिस इज ऑल्सो अनदर फॉर्मेट, ओके। नाउ आई विल टेक क्वेश्चंस बिकॉज आई हैव शेयर्ड द फॉर्मेट एंड आई एम श्योर ओके। कुलसुम आपने भी बड़े मजे की क्वेश्चन किए, कुलसुम ने लिखा है कि जो मेडिकल के स्टूडेंट्स होते हैं वो इस तरह के प्रोजेक्ट्स वगैरह पे काम नहीं कर रहे होते, तो बेटे आप के आप लेकिन आपको इंडस्ट्री रिलेटेड जो बातें हैं, जिस इंडस्ट्री में जाके आपने काम किया, अगर आप बायोटेक के स्टूडेंट हैं फॉर इंस्टेंस, तो भी आपके साथ आपको बहुत सारे जो मॉड्यूल्स को पास करने के लिए टास्क दिए जाते हैं कि आपने इस तरह से रिसर्च पेपर लिखना है या आपने लैब में काम करना है उसमें। तो ये आपने ये देखना है कि जो आप काम कर रहे हैं, जो आपको टॉपिक पढ़ाया जा रहा है, जो आपसे जो भी काम करवाने की कोशिश की जा रही है उसमें लर्निंग का एलिमेंट क्या है, वही लर्निंग आपकी स्किल में कन्वर्ट हो सकती है या नहीं। नाउ देयर आर लॉट ऑफ स्मार्ट वेज इन विच यू कैन टॉक अबाउट समथिंग विच साउंड्स वेरी ऑर्डिनरी। फॉर इंस्टेंस अगर आपने क्वेश्चनेयर किए हैं, आपने किसी भी जगह पे क्वेश्चनेयर किया, क्वेश्चनेयर करने के बाद उसकी एनालिसिस करनी पड़ती है, ठीक है, जो रिजल्ट आते हैं। अब कई जो सॉफ्टवेयर्स हैं जैसे वो SurveyMonkey.com है या इस तरह के, वो ऑलरेडी आपको ग्राफ भी बना के दे देते हैं और वो रेडी चीजें हैं, या गूगल के भी डॉक्स हैं वो आपको आपका बना के। बट क्या आप किसी ऑडियंस के सामने वो ग्राफ एक्सप्लेन करने की सलाहियत रखती हैं? क्योंकि आई एम श्योर आपकी जो मेडिकल की फील्ड है उसमें ये सब चीजों को एक्सप्लेन करना भी एक आर्ट है, ठीक है। सो इसलिए आपको वो क्या आता है, जब आप वो ग्राफ एक्सप्लेन कर रही हैं तो ग्राफ में ट्रेंड्स होते हैं, जो तमाम ग्राफ होते हैं वो ट्रेंड बताते हैं, नंबर्स बताते हैं, दे आर टॉकिंग अबाउट सर्टेन नंबर्स। सो कुछ हद तक तो आपकी एनालिटिकल स्किल डेफिनेटली है। फिर आप मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं या डिफरेंट और बैकग्राउंड से हैं तो आप में रिसर्चर तो होना ही पड़ता है, डिफरेंट तरह का रिसर्चर पढ़ना पड़ता है, डिफरेंट तरह के वो आपको जर्नल्स पढ़ने पड़ते हैं या डिफरेंट लोगों का काम देखना पड़ता है, उनको देखना पड़ता है कि उन्होंने क्या थ्योरीज प्रेजेंट की थी, उनमें एवोल्यूशन कैसे आई, कौन से और रिसर्चर्स हैं। सो रिसर्चर का आपने देखना है कि आप में किस हद तक रिसर्चर की कौन कौन सी स्किल्स हैं, आप इस तरह से अपनी स्किल्स की बिल्डिंग कर सकती हैं। सो लुक एट द वर्क यू आर डूइंग टू पास द एग्जाम्स और यू पास योर डिग्री, लेकिन उसमें स्किल बिल्डिंग आपकी क्या हो रही है, डिफरेंट आपको भी बहुत सारे सेमिनार अटेंड करने पड़ते होंगे आई एम श्योर, उन सेमिनार्स में आपने क्या सीखा ये अपने बारे में लिखें। अगर आपके सीवी में तो आप वो भी लिख सकते हैं, आई अटेंडेड दीज वर्कशॉप्स ड्यूरिंग माय स्टूडेंटहुड एंड आई हैव लर्नड दीज थिंग्स। सो इस तरह से आप अपना जो एक सीवी का पैटर्न है वो बिल्डअप कर सकते हैं। अब आई विल टेक क्वेश्चंस बिफोर आई मूव ऑन टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस प्रेजेंटेशन। इफ देयर आर क्वेश्चंस आई विल बी वेरी हैप्पी टू टेक देम। आई होप कि आपको सैंपल्स देखे कुछ चीजें क्लियर हुई हैं कि स्किल्स कैसे लिखते हैं, समरी सेक्शन में कैसे जाना चाहिए। मैंने आपको वो सैंपल्स दिखाए हैं जो मोस्ट एक्सेप्टेबल हैं हमारे एनवायरनमेंट में,
मैंने ग्लोबल वाला इतना नहीं रखा, मैंने पाकिस्तान के एनवायरनमेंट को ज्यादा फोकस किया है, और एक ग्लोबल आपको दिखा दिया वो जो बच्चे का ही कलरफुल सा था, लेकिन वो ये है कि अभी पाकिस्तान में उसकी एक्सेप्टेंस नहीं है इतनी. सो वो सिर्फ मैंने आपको एक ऐसे, अगर किसी ऐसी फील्ड में आप जा रहे हैं जहाँ पे इस तरह के रेज्यूमे को एक्सेप्ट किया जाता है तो तब तो फाइन, अदरवाइज जो मोस्ट ट्रेडिशनल है वो मैंने आपके साथ शेयर किया है. नहीं बेटे, जो कुसुम आपका क्वेश्चन है कि जो सेमिनार हम अटेंड करते हैं, हर सेमिनार का सर्टिफिकेट शायद नहीं हो सकता. आपका सर्टिफिकेट कैसे बन सकता है कि आपने अभी ये जो लाइव अटेंड कर रहे हैं आप उसकी स्क्रीनशॉट लें और उसके बारे में पोस्ट बनाएं, और उसी से आपका, जैसे जूम में तो पार्टिसिपेंट्स की भी आप बहुत पोस्ट ले सकते हैं कितने पार्टिसिपेंट्स हैं, तो ये आपकी अपनी डिजिटल प्रेजेंस है. अपने लिंक्डइन के ऊपर ये डिजिटल प्रेजेंस को इम्प्रूव करें, क्योंकि जब आप सीवी बनाएंगे सीवी में इतनी चीजें हम नहीं लिख सकते कभी कभार, ठीक है, या रेज्यूमे जो आप बनाएंगे वन पेजर उसमें इतनी, लोग जब आपने लिंक्डइन का वो दिया होगा अपना ऊपर टैग तो उसको क्लिक करेंगे लोग, सॉरी हाइपर लिंक दिया होगा, लोग उसको क्लिक करके आपके उस पर जाएंगे लिंक्डइन पे, तो आपके लिंक्डइन में फीचर्ड का एक सेक्शन है उसको पॉपुलेट करें, ठीक है. आई अटेंडेड अ सेमिनार, आई वाज वेरी हैप्पी टू बी पार्ट ऑफ दिस सेमिनार कंडक्टेड बाय सच एंड सच पर्सन, उसको पोस्ट बनाए लिंक्डइन पे. तो आप इस तरह से अपनी डिजिटल प्रेजेंस लोगों को दिखा सकती हैं कि मैं इस तरह की चीजें अटेंड करती हूँ, आई एम वेरी कीन लर्नर, ठीक है, आई लव टू लर्न टू अनलर्न, जो कि मेरा अपना जिंदगी का मिशन भी है कि आई कीप लर्निंग एंड देयर इज सो मच फ्रॉम द एनवायरमेंट आई लर्न. आप यंग बच्चे मुझे जो जिनसे बात करते हैं उससे बहुत कुछ सिखाते हैं हमें. सो दिस इज हाउ इट इज. और अगर आप उन चीजों को भी पॉपुलेट करना शुरू करते हैं, अभी आपके पास लाइक आई सेड, अगर आपने जून में भी ग्रेजुएट करना है या जुलाई में, तो अभी कुछ टाइम है आपके पास. अगर आपने पहले से ऐसे नहीं सोचा अपने बारे में तो स्ट्रेस आउट नहीं होना. We have, mashallah, plenty of time to build up things. 5-6 महीने, 7 महीने में बहुत कुछ हम कर सकते हैं, बहुत कुछ चीजें आप कर सकते हैं, ठीक है. सो ये परेशान ना होइएगा कि अभी तो हमने ऐसे सोचा नहीं था और एकदम से हमें सीवी बनाना पड़ गया तो हम कैसे करेंगे. जस्ट रिमेम्बर मेरी एडवाइस के झूठ नहीं बोलना आपने सीवी पे, झूठ पकड़ा जाता है और वो बड़ा एम्बेरसिंग हो जाता है. HR की दुनिया या काम की दुनिया कह लें, जो पाकिस्तान में नेटवर्क है वो बहुत ही कनेक्टेड है, तो अगर आप एक या दो बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में किसी वजह से होंगे, कोई आपका ऐसा आइडेंटिफाई हो गया चीज, तो वो कभी कभी ट्रेवल कर जाती है बात थ्रू द वर्ड ऑफ माउथ. तो वो इसलिए आई वुड नेवर एडवाइज कि आप ऐसी चीज बिल्कुल ना लिखें जो आप प्रूव नहीं कर सकते. एनी अदर क्वेश्चन? अब ये चीज जो है ये मैंने खुद ऐड की है, जो मैं नेक्स्ट सेक्शन आपके साथ करने जा रही हूँ, क्योंकि एज ए रिक्रूटर इस पेंडेमिक के अंदर भी और इससे पहले भी वीडियो रेज्यूमेस का रिवाज भी बड़ा बूम पे था, और स्पेशली अगर आप पाकिस्तान बैठे हो, आपको कोई ग्लोबल कंपनी के साथ काम कर रहे हैं, तो वो आपका ट्रेडिशनल रेज्यूमे से पहले आपको वो कहते थे कि हमें अपना वीडियो बना के भेजो रेज्यूमे में. सो वो कैसे, उसमें क्या चीजें आपको केयर करनी चाहिए? अगर आपका ये रेज्यूमे से रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं है तो फिर आई मूव टू दैट, क्योंकि दैट इज द लास्ट पार्ट ऑफ दिस कॉन्वर्सेशन. हाँ जी बेटे, सीवी और रेज्यूमे पाकिस्तान के अंदर मैंने आपको कहा ना कि सीवी और रेज्यूमे में डिस्टिंक्शन नहीं है. तो अगर वो सीवी लिख रहे हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर कि जी हमें अपना सीवी भेज दें, तो आप भले आपका वन पेजर सीवी है आप वही भेज दें, यानी वन पेजर रेज्यूमे है वो भेज दें, कोई मसला नहीं है. क्योंकि पाकिस्तान में अभी इन चीजों के ऊपर इतनी वो कोई हार वो कोर डेफिनेशन नहीं है. तो अगर वो रेज्यूमे मांगते हैं या सीवी मांगते हैं, वो सेम चीज मांग रहे हैं आपसे. तो आपने जो भी अपना एक डॉक्यूमेंट तैयार किया है, दे आर लुकिंग फॉर दैट, ठीक है. तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना आपने कि इनको मैंने क्या भेजना है. तो आई एम श्योर जब आप बनाने बैठेंगे अपना डॉक्यूमेंट तो वो बड़ा अच्छा सा बनेगा, बहुत अच्छी चीजें आप लिख पाएंगे. जिस तरह से मैंने आपको सोचने के लिए आज बोला है, आप इसके बारे में सोचना शुरू करें, अपने काम के बारे में जो आप कर रहे हैं एज ए स्टूडेंट सोचना शुरू करें. आई एम श्योर कि विद इन अ मंथ और टू अगर मेरी आपसे कहीं मुलाकात हुई तो आप मुझे खुद बता रहे होंगे कि हाँ जी बिल्कुल आपने सही कहा था, हमारे पास तो इतनी चीजें हैं हमने कभी सोचा ही नहीं अपने बारे में ऐसे. सो दिस इज हाउ यू नो यू आर गोइंग टू ट्रेन योर सेल्फ टू थिंक. तो आप देखेंगे कि माशाल्लाह आप लोग इतने इंडस्ट्रियस हैं, इतनी ज्यादा चीजों में इन्वॉल्व होते हैं सब बच्चे, कि आपके पास बहुत कुछ है शोकेस करने के लिए. आपने सिर्फ उसको उस तरह से लिखा नहीं होता या कभी उसके बारे में उस तरह से इंटरप्रिटेशन नहीं करी होती, तो इसलिए थोड़ा सा मसला आता है. तो डू दैट इंशाल्लाह, आई एम श्योर all of you will be very very great at producing a good one pager or two pager apna cv or resume. So I'm moving forward with the next part, which is video resume.
मैं आपके साथ ये खुद ही से शेयर कर रही हूँ, ये इसका पार्ट वैसे नहीं था, लेकिन मैंने कहा कि जब रेज्यूमे का हो रहा है तो कभी आप किसी ग्लोबल कंपनी पे, हो सकता है आपसे कोई इंशाल्लाह किसी ग्लोबल कंपनी से बात, अगर वो आपसे वीडियो रेज्यूमे मांगे तो कभी परेशान ना होइएगा कि वीडियो रेज्यूमे क्या होता है। मैं अपने बच्चों से वैसे ये बनवाती रहती हूँ, इसलिए उनकी जो यूनिवर्सिटी का एक टास्क होता है वो ये वीडियो रेज्यूमे बनाना होता है अपने लिए। इसमें मेरे 3 C's हैं, क्लियर, क्लीन एंड कंसाइज। इसमें आपने, जैसे मेरी वीडियो इस वक्त बन रही है, आपने प्रोफेशनल ड्रेसिंग में, जो भी आपका प्रोफेशनल की मतलब डिसेंट ड्रेसिंग में आपने बैठना होता है, अपना बैकग्राउंड आपने चेक करना है जूम में, चूंकि बैकग्राउंड अपना आप नया बना सकते हैं तो आप वो जूम पे ही कर सकते हैं कि अपना बैकग्राउंड प्रोफेशनल रखें। और उसमें आपने, वो आपको टाइम देते हैं कि 2 मिनट, यानी 1.5 मिनट से 2 मिनट के दरमियान आप अपना इंट्रोडक्शन कराएं, ठीक है। एज अगर आप एज ए स्टूडेंट हैं तो नेचुरली आप स्टार्ट करेंगे किस तरह से, अपने नाम से, किस यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं, आपका इस वक्त GPA क्या है, आप कब ग्रेजुएट करने वाले हैं, और अगर आप ग्रेजुएट कर गए हैं और तब आप ये बना रहे हैं तो आप उसका जिक्र करें कि जी आप मेजर इन फ्लाफला और मैं अब ये आई एम लुकिंग फॉर जॉब्स एंड आई एम मेकिंग दिस वीडियो फॉर यू इन ऑर्डर टू इंट्रोड्यूस यू टू हु आई एम। फिर उसमें आप अपनी जो, अगर आपने काम नहीं किया हुआ, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस या वॉलंटियर एक्सपीरियंस आपका कुछ ही नहीं है, तो आपने बिल्कुल घबराना नहीं है, ये इमरान खान वाला घबराना नहीं, ये वैसे घबराना नहीं बिल्कुल भी। जस्ट थिंक, जैसे अभी हम आपको सोचने पे कह रहे हैं कि सोचिए कि आपकी स्किल्स क्या है, सारी जितनी भी आपने स्टडी की है उसमें आपने पिक क्या किया, आपने लर्न क्या किया, व्हाट वाज द न्यू एंगल दैट वाज इंट्रोड्यूस्ड टू यू, आपने नई चीजें क्या सीखी है, उनकी कैटलॉग बनाए। सो ये आपने कैटलॉग बनाना है कि अपना मैंने क्या सीखा, और उस वीडियो में आपने अपने बारे में वही चीजों को हाईलाइट करना है। और कोशिश करें आप स्टटर ना करें जब आप वीडियो करें, आप तो वीडियो एडिटिंग के भी कई प्लेटफॉर्म वो आ गए हैं, सॉफ्टवेयर्स, सो यू कैन यू नो डू इट। सो जब आप पहली या दूसरी दफा बनाएंगे तो हो सकता है कि 2 से 3 रीटेक्स करने पड़े, विच इज फाइन, यू हैव टू प्रेजेंट अ रिफाइंड वर्जन ऑफ योर वर्क, ठीक है। कंसाइज कैसे होना, क्लीन किस तरह से होना कि आपने कोशिश करें स्टटर ना करें। अगर आपके बिल्कुल सामने कोई स्क्रिप्ट भी है जो आपने पहले से प्रिपेयर किए हुए, विच इज फाइन, आप अपनी स्किल्स के बारे में, जो प्रोजेक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं जो आपने किए हुए हैं उनका आपने जिक्र करना है। फिर अगर आपने कोई गेस्ट सेमिनार्स अटेंड किए हैं या आप रीडिंग करते हैं, जैसे बहुत से प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं जिनमें बच्चे जाके खुद सेल्फ स्टडी कर रहे होते हैं, आप उन प्लेटफॉर्म्स का नाम लेते थे। आई एम ह्यूज फैन, जैसे मैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का बहुत बड़ा फैन हूँ एज ए पर्सन, तो मैं उनकी बहुत सारी चीज़ों को अपने ओन के, अपनी नॉलेज के लिए स्टडी करती रहती हूँ। सो इसलिए आप अगर इस तरह के भी कुछ प्लेटफॉर्म्स हैं जिनको आप बहुत ज़्यादा विजिट करते हैं और आपकी जॉब से रेलिवेंट हैं या आपकी इंडस्ट्री से रेलिवेंट हैं, यू कैन टॉक अबाउट देम। सो व्हाट यू हैव टू डू इज कि आपने खुद सोचना है कि अगर कोई 2 मिनट की वीडियो मुझे बनाने के लिए कह दे अपने बारे में एज ए स्टूडेंट, और वो मेरा एम्प्लॉयर हो सकता है जो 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 वीडियो, तो मैं उस वीडियो में 2 मिनट में कितनी बातें कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, किन चीज़ों का जिक्र करना जरूरी है। एज ए स्टूडेंट आपका बहुत क्लियरली उनको इन्फॉर्म करना जरूरी है, वाई शुड दे हायर यू, व्हाट इज इट दैट यू ब्रिंग फॉर देम ऑन द टेबल, कौन सी स्किल्स हैं आपके पास जो आप उनसे, अगर आप वो बात करें कि बात करते करते 2 मिनट में भी आप बोल सकते हैं कि आई थिंक आई कैरी वंडरफुल एट्रीब्यूट्स विद मी। और ये बात याद रखें कि लॉट ऑफ पीपल आर जस्ट हायरिंग फॉर एटीट्यूड, दे कैन बिल्ड अप योर स्किल्स लेटर ऑन, तो वो बच्चे का एटीट्यूड जो है और एप्टीट्यूड उसके ऊपर डिसीजन बना रहे होते हैं। सो तो माय फोकस इज कि जब आप बात कर रहे हो कम अक्रॉस टू देम एज अ पर्सन हु इज एथिकल, हु इज इंटेलिजेंट, हु इज वेरी कीन ऑन लर्निंग फ्रॉम अ डाइवर्स एनवायरनमेंट, हु इज वेरी कंफर्टेबल विद वर्किंग विद डाइवर्सिटी, ठीक है। तो इस तरह की जो बातें हैं वो आप उसमें जिक्र करें। दो ज्यादातर कंपनीज 1.5 मिनट से 2 मिनट की वीडियो मांगते हैं और उसमें यही चीजें हैं जिनका बारे में आप जिक्र करते हुए 2 मिनट में अपना एंड कर सकते हैं। एट द एंड यू हैव टू वेरी पोलाइटली थैंक देम फॉर गिविंग यू दिस अपॉर्चुनिटी टू बी एबल टू प्रेजेंट दिस वीडियो टू देम, ठीक है। तो ऑलवेज बी पोलाइट इन योर एंडिंग, आपने एंड करते हुए उनका थैंक यू बोल थोड़ा सा बोलना है वहां पर, ठीक है। इसका एक और भी मैंने थोड़ी सी, ताकि आपको और क्लियर हो जाए, मैं इसका इस पे नोट्स वाले सेक्शन में मैंने कुछ नोट्स डाले थे, आई विल डू दैट, ठीक है।
ये बातें मेरे सारी जो अभी भी आपको दिखा रही हूँ ये मैंने सारी आपको बोल दी है. ये सिर्फ मैंने आपके लिए किया है कि आपको ये पता चल रहे. इफ आई होप यू कैन रीड इट, आप इसको बेशक रीड कर लेंगे. वो सब बातें जो मैंने आपको अभी बताई है, नो योर ऑडियंस, शो डोंट टेल, ये बात मैं हमेशा बोलती हूँ कि आप अपना सीवी भी जब बना रहे हैं आप उनको शो कराएं. जैसे आप अगर शो डोंट टेल वीडियो में कैसे शो कराएं, आपके पास प्रोजेक्ट्स हैं जो आपने काम किए हैं, चाहे यूनिवर्सिटी एज ए यूनिवर्सिटी स्टूडेंट काम किए हैं आपने. अगर अब मुझे नहीं पता आप लोगों के यहाँ इन्फोग्राफिक्स इस्तेमाल होता है नहीं तो, बट पीपल आई इंटरेक्ट विद या पीपल आई टीच प्रोफेशनल्स टू, आई मेक देम नॉट वर्क ऑन पावर पॉइंट ओनली, आई मेक देम वर्क ऑन इन्फोग्राफिक्स. ठीक है, तो ये स्किल्स हैं. तो आपने अगर मेरे मतलब मेरे बच्चे जो कहीं पे भी जाते हैं, या मैं एक्चुअली बच्चे ही बोलती हूँ, जो सीनियर्स को भी एडल्ट्स को भी कंसल्टेंसी देती हूँ, सो आई जस्ट टेल ऑल द ऑडियंस दैट आई मिंगल विद दैट यू नीड टू लर्न हाउ टू पोर्ट्रे दैट आई नो हाउ टू वर्क ऑन इन्फोग्राफिक्स. नाउ इट्स अ न्यू स्किल. ठीक है, सो मैं सिर्फ ये बता रही हूँ कि जो भी आपने काम किए हैं कोशिश कर रहे हैं उनका कोई सैंपल हो आपके पास, जो आप वीडियो में ऐसे फ्लैश करके या अपनी स्क्रीन शेयर करके, जैसे ये हो रहा है, आप अपनी स्क्रीन शेयर करके वहां पे रिकॉर्ड कर सके. दैट विल ऑल्सो हेल्प यू. ठीक है, टू इम्प्रूव योर चांसेस ऑफ गेटिंग इनटू रेगुलर इंटरव्यू स्लॉट. वीडियो को शूट करके पहले अपने क्लोज फैमिली फ्रेंड्स जो है उनसे जरूर शेयर कर लें, ताकि अगर कोई सजेशन है किसी की, और अगर नहीं है आप किसी के ऊपर ट्रस्ट नहीं कर सकते या कुछ ऐसा है तो कोई बात नहीं, यू कैन शेयर दैट पर्टिकुलर थिंग विद you could just have a look at it and have a checklist ki maine sare ticks kar liye hain jo zaruri the, jo primary the, jo basic the, kya maine wo kiya hai. Aur ha, slang ko avoid karna hai aapne. Slang bahut se bacche unko aadat pad chuki hoti hai wo kuch alfaz aise bolne ki, jitni bhi professional aapki conversation hai, chahe cv ke through hai, linkedin ke through hai, ya aap twitter ke through karenge, unme slang language ki appreciation nahi hai. वो आपकी अपने व्हाट्सएप में जब आप दूसरों से बात कर रहे हैं अपने फ्रेंड से वो हो सकता है, लेकिन जब आप प्रोफेशनल लिखेंगे किसी को ईमेल भी लिखना, बिजनेस ईमेल लिखना भी एक आर्ट है, तो आपने कन्विंसिंग आर्गुमेंट प्रेजेंट करना है, क्योंकि आपकी अपॉर्चुनिटी ऑफ विंडो बड़ी स्मॉल होती है. कुछ सेकेंड्स होते हैं जिसमें आपने इंप्रेशन बिल्डअप करना है, या वो सेकेंड्स आप बिल्डअप कर सकते हैं या वो आपका क्रैक हो जाएगा और वो खत्म हो जाएगा, बबल बर्स्ट हो जाता है, जैसे बिल्कुल वैसे होगा. तो जस्ट रीड दिस, फिर उसके बाद हम आपसे क्वेश्चन आंसर कर लेंगे. और जब वीडियो आई थिंक 1.5 मिनट की भी वीडियो हो रही है तो उसका ना ड्राइव लिंक बनाना पड़ता है. वो मेरे ख्याल में इस तरह से नॉर्मल तरीके से शायद ना हो, तो यू नीड टू नो हाउ टू मेक अप अ ड्राइव लिंक एंड शेयर इट थ्रू ड्राइव, गूगल ड्राइव लिंक से, या वो क्लाउड जो होता है आपका जो ड्रॉप बॉक्स है या बॉक्स से आपको शेयर करनी पड़ती है. ठीक है, सो जस्ट मेक श्योर दैट यू फॉलो ऑल दीज पॉइंट्स, देयर इज नथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी अबाउट इट. ये बहुत आसान है. आप बच्चों का तो कैमरा को फेस करने का ज्यादा अच्छा एक्सपोजर है. सो जस्ट मेक श्योर दैट यू आर प्रोफेशनल, यू आर ड्रेस्ड अप प्रोफेशनल, द बैकग्राउंड दैट यू यूज टू शूट द वीडियो इज प्रोफेशनल, इट्स नॉट क्लटर्ड, पीछे कोई चीजें नजर ना आ रही हो. जूम के थ्रू करते हैं तो वो आपके पास बैकग्राउंड बनाने की भी इजाजत है, उसमें अलाउंस है. अपनी स्किल्स के बारे में बात करें, आपने जो लर्निंग की है उसके बारे में बात करें, आप उसमें आप अपना जो मेजर है, जो सब्जेक्ट्स आपको इंटरेस्ट करते हैं उनके बारे में बात करें, अपनी अगर कुछ हॉबी है आपकी ऐसी जो इंटरेस्टिंग सी हॉबी है उसके बारे में जिक्र कर सकते हैं. आप अगर फ्रीलांसर हैं या आप अपनी ऑफ द स्टडी कोई काम करते हैं ऐसा, उसका जिक्र कर सकते हैं. सो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट यू कैन डू टू मेक श्योर दैट यू लीव अ वेरी गुड इंप्रेशन ऑन द पर्सन हु इज वॉचिंग दैट वीडियो. ठीक है, सो आई थिंक दैट इज वेयर दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड. I'll be very happy to take any questions. अगर कोई है आपके, you can follow me on Twitter if you want to. You can follow me on LinkedIn. I am very active on these areas. And there is a Facebook page, Connective Consultant. I'm their advisor. That page is maintained by a very young person. बहुत और वो उनके पास इतनी amazing knowledge है that I was so impressed by the sort of information he shares on his page. That when he
said ki aap mere advisor ban jaye page ki, toh I had no absolute qualms about it. So do visit that particular page. Usme aapke liye kafi sari information available hai. Bahut sare foreign scholarships hain jo wo bachcha upload karta rehta hai. So it's a very wonderful platform. I have not come across many platforms in Pakistan jo bachchon ke liye itna kaam kar rahe hain information if that. So thank you so much. This is all from my side. I would love to take questions. If there is feedback that you want to give about the things that you have learned in this workshop, if there anything which is still not clear and you want me to show, talk about it, I think we have still some time to discuss that, and I will be very happy. So please, मुझे बेशक आप बताइए आप कुछ भी बात अभी अभी clear नहीं है आपको या अगर आप कोई ये चीज समझना चाहते हैं और I'll be very happy. You can write your questions in the chat box. I'll be very happy to answer them. And do leave a feedback with the team. How did you find the workshop? It will be interesting for me to see if I was able to improve your knowledge, if I was able to give you something new to think about. So I will be very happy to learn your ideas about what you learned from this workshop. बिल्कुल इसी तरह से आपने अपने बाकी जितने भी काम करे हैं उसके बारे में यही देखना है कि मैंने इसमें से क्या नई चीज सीखी है, इसमें मेरी कौन सी स्किल्स को उन्होंने इम्प्रूव करने की कोशिश की है, मेरा अपना कंट्रीब्यूशन. ये चीजें जब आप अपने बारे में अपने साथ कॉन्वर्सेशन स्टार्ट कर लेंगे, आपके लिए सीवी बिल्डअप करना या रेज्यूमे बनाना या अपने लिंक्डइन प्रोफाइल को प्रोफेशनल बनाना बिल्कुल मुश्किल नहीं होगा. So any ideas, any questions, I would be very happy to take them. You can raise your hands or you can write them in chat box. Right, I think everybody has gotten the point. I'm very glad that I was able to make sure that sab jo bhi audience hai jitni background se hai un sab ko meri baat samajh aa jaye. Very again thankful for the opportunity that I have been given. I hope I've been able to make good contribution to your knowledge. Abhi dua mein yaad rakhiye aur meri dua hai aap sab ke liye ke jo bachche present hai aur jo nahi join kar paaye कि अल्लाह आपके लिए आसानियां पैदा करे, अल्लाह आपके ऊपर नवाजशें करे, फजल करे. और एक बात याद रखिएगा, जब अल्लाह मियां आप पे मेहरबान हो तो दूसरों के लिए आसानियां पैदा करने वाला बनिएगा. ये शफाक साहब कहते हैं कि जब अल्लाह आपको आसानियां दे तो प्लीज दूसरों के लिए आसानियां पैदा करने वाले बनिए. इसी तरह जिंदगी खूबसूरत हो जाती है. सो इफ देयर इज नो क्वेश्चन फ्रॉम एनीवन, प्लीज गिव फीडबैक टू द टीम अबाउट दिस पर्टिकुलर वर्कशॉप. इट विल बी ईजी फॉर मी टू सी What I can improve, मैं क्या करूँ अपनी आपकी इम्प्रूवमेंट के लिए, मुझे लिए आसान होगा. तो प्लीज गिव द फीडबैक टू दिस पर्टिकुलर टीम. इफ देर आर नो क्वेश्चन, आई वुड लाइक सर्कल टीम टू लेट मी नो इफ आई कैन साइन ऑफ. Thank you so much, Faiza, for conducting an amazing session, and thank you to all the participants for attending this session. You can give your feedback on the given link, or agar aap logon ne attendance lagani hai to you can also mark your attendance. I'm sharing the links again. Bahut shukriya bete, thank you so much. Allah ki imaan ho aapke sath. Bahut shukriya, khuda hafiz from my side. Thank you so much. Allah hafiz.